الرحمن الرحیم، السلام علیکم. سیدہ اکرہ بخاری صبح سویرے پاکستان میں تمام دیکھنے والوں کو خوش آمدید کہتی ہے، اور امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے اور آپ کے دن کا آغاز خوش رنگ، رنگین، خوبصورت اور خوش مزاج اور ساتھ ہی ساتھ خوش ذائقہ بھی بنائیں گے. آج جناب، آج بہت مزے کی چیزیں ہوں گی، اور ذائقے کی بات کریں تو خوابوں کی بھی بات چیت ہوگی آج صبح سویرے پاکستان میں. اور جب اچھی اچھی باتیں ہو رہی ہیں تو اچھے موسم کا احوال بھی بتاتے چلیں آپ کو. تو موسم کی بات کر لیتے ہیں، لاہور کے موسم کی بات کریں گے. سب سے پہلے باغوں کا شہر لاہور کے موسم کیسا ہے اس کی بھی بات ہوگی، لیکن سب سے پہلے ہم آپ سے بات کریں گے اچھی کیونکہ موسم اچھا ہو رہا ہے، اچھی باتیں ہم کر رہے ہیں، کھانے کی بھی باتیں ہوں گی. تو سب سے پہلے آپ سے دن کا آغاز جو ہے اچھی بات سے کر لیتے ہیں، کیونکہ ہمارے ارد گرد بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو اپنے قیمتی وقت کا درست استعمال نہیں کر پاتے. جیسے کہ سب سے زیادہ میں اگر بات کروں اسٹوڈنٹس کی، تو پورا سال جو ہے وہ پریپریشنز نہیں کرتے، اور جب پیپر سر پہ آ جاتے ہیں تو ایک ہفتہ پہلے ہم کتاب کھولتے ہیں اور پڑھنا شروع کرتے ہیں، تو اس ٹائم ہم لوگ مشکل میں پھنس جاتے ہیں. تو اس طرح کی مشکلات سے بچنے کے لیے اپنا جو وقت ہے، قیمتی وقت ہے، اس کا درست استعمال کریں اور اپنے جو کام ہیں پہلے سے ان کو کر کے رکھیں، تاکہ جب موقع آئے، ٹائم آئے، تو آپ مشکل میں نہ پھنسیں، آسانی کے ساتھ اس کام کو اچھے طریقے سے کر لیں. تب موسم کی بات کر لیتے ہیں، کیونکہ لاہور کا موسم میں ابھی بھی بتا رہی ہوں، خوب بار بار کہہ رہی ہوں کہ لاہور کا موسم بڑا مزیدار ہو رہا ہے، ٹھنڈ بڑھ رہی ہے. ویسے تو پاکستان کے تمام چھوٹے بڑے شہروں میں موسم ٹھنڈا ہوتا جا رہا ہے اور ٹھنڈ بڑھ رہی ہے، لیکن لاہور کی بات کریں تو لاہور میں دیکھتے ہیں کہ محکمہ موسمیات کا کیا کہنا ہے. کم سے کم درجہ حرارت لاہور کا 12 اور زیادہ سے زیادہ 24 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کا امکان ہے. بات کر لیتے ہیں اسلام آباد کی، کیونکہ لاہور کا موسم اچھا ہے، تو دیکھتے ہیں اسلام آباد کا موسم کیسا رہے گا. تو کم سے کم درجہ ہے 10 اور زیادہ سے زیادہ 27 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کا امکان ہے. اور اب بات کریں گے کراچی کی، کہ کراچی کا موسم کیسا رہے گا. تو کراچی میں کم سے کم درجہ حرارت 19 اور زیادہ سے زیادہ 30 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کا امکان ہے. کراچی کا موسم بھی خوشگوار ہو گیا ہے. اب کراچی کے بعد ہم رخ کر لیتے ہیں پشاور کا، کہ پشاور کا موسم کیسا رہے گا. تو کم سے کم 10 اور زیادہ سے زیادہ 21 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کا امکان ہے. اور اب ہم دیکھیں گے کہ آزاد کشمیر کا موسم کیسا ہے. جناب، آزاد کشمیر میں کم سے کم درجہ ہے محکمہ موسمیات کے مطابق 3 اور زیادہ سے زیادہ 15 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کا امکان ہے. تو اب دیکھیں گے کہ کوئٹہ کا موسم کیسا ہے. جناب، کوئٹہ میں کیونکہ ٹھنڈ بڑھ رہی ہے، تو درجہ حرارت دیکھتے ہیں کہ کیسا ہے. کم سے کم محکمہ موسمیات کے مطابق درجہ حرارت -1 اور زیادہ سے زیادہ 13 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کا امکان ہے. کھانوں میں تو پاکستانی جو ہے وہ کسی سے پیچھے نہیں رہتے، اور ایک ایسا ہی زبردست آج ہم کھانوں کی بات کریں گے اور کھیر کی بات کریں گے. جناب، ہمارے ساتھ ہماری شیف بھی موجود ہیں. آپ کا انٹروڈکشن کرواتی چلو اپنے گیسٹ کے ساتھ. پروفیسر ڈاکٹر عارف محمود صدیقی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کریں گے ہم کھیر کے اوپر ہی. اور ساتھ ہی ساتھ ماہر غذائیت ڈاکٹر فرزین بھی موجود ہیں، بہت شکریہ آپ کا بھی. اور ہماری پیاری سی شیف انم بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، تو انم آپ کا بھی بہت شکریہ. آج ہم آپ سے کھیر کی جو ریسیپی ہے نا وہ سیکھیں گے کہ مزیدار کھیر بنتی کیسے ہے. تو پہلے تو آپ سے میں بات کر لیتی ہوں، آپ بتائیں کہ ویسے خوابوں کے اندر اگر بات کی جائے کھیر کی، تو ہم بات کر ہی رہے ہیں، خوابوں میں زیادہ جو ہے کون سا ایک فیوریٹ ہوتا ہے نا فوڈ کے، آپ کا کون سا فیوریٹ فوڈ ہے؟ میرا فیوریٹ فوڈ تو برین مسالہ ہے، میں بڑے شوق سے کھاتا ہوں. لیکن میں آپ کو ایک تھوڑا سا ایک بیک گراؤنڈ بتا دوں، اس سے ساری چیز میں ریلیونس آ جاتی ہے. ہم بظاہر یہ سمجھتے ہیں کہ ہم کھاتے ہیں صحت کے لیے، لیکن جو ہیومن انسٹنکٹ ہے وہ فرق ہے. ہیومن انسٹنکٹ میں ہم کھاتے ہیں پلیجر کے لیے، تو باقی چیزوں میں اللہ تعالیٰ نے ایک بڑا آٹومیٹک ایکولیبریم بنایا ہوا ہے.
अगर आपकी शुगर ऊपर जाती है तो इंसुलिन ऊपर जाके शुगर लेवल नॉर्मल कर देती है। लेकिन ये जो खाने का अमल है इसमें हम पे छोड़ दिया गया है कि इसमें कुदरत ने कोई ख़ास इक्विलिब्रियम क्रिएट नहीं किया, आपको अकल समझ दे दी है कि ये एक तरफ प्लेजर है एक तरफ आपकी हेल्थ है, हेल्थ भी है, आपने इसको बैलेंस करना है। तो ये मैंने आपका बैकग्राउंड सेट कर दिया आज की टॉक के लिए। डॉक्टर फर्जिंग, वैसे अगर बात करें ना प्लेजर की और हेल्थ की भी बात करें तो लेकिन सर्दियों में खास तौर पर लोग बहुत ज़्यादा खाते हैं, तो उसके क्या नुकसानात हैं ज़रा हमारे व्यूवर्स को वो बता दें। अच्छा जी, एक तो सर्दियों में ये एक नॉर्मल अमल है कि बहुत ज़्यादा भूख भी लगती है एंड यू हैव टू, चूँकि सर्दी होती है बाहर का टेम्परेचर जो एम्बियंट टेम्परेचर होता है वो ठंडा होता है, तो आपको फिर ऐसी चीज़ें चाहिए होती हैं जो आपको अंदर से गर्माइश पैदा करें ताकि आप कंफर्टेबली रह सकें, इसलिए लोग ड्राई फ्रूट्स वगैरह का इस्तेमाल बहुत करते हैं। वैसे ओवरऑल अगर बात करें ना खुराक की तो वो भी बढ़ जाती है, इसकी वजह समझ नहीं आती जना। देखिए बिल्कुल बढ़ जाती है, यही मैं आपको बता रही हूँ कि हमारा खाने की तरफ बहुत ध्यान हो जाता है और हम बहुत ज़्यादा एक तो खाना ज़्यादा कर देते हैं, उसकी क्वान्टिटी ज़्यादा कर देते हैं, उसके टाइमिंग्स भी ज़्यादा कर देते हैं और इसके अलावा जो चीज़ें खा रहे हैं मसलन अनम आज खीर में पता नहीं क्या कुछ डालेंगी और जो खीर है वो सिर्फ हम एज वन मील नहीं लेते बल्कि खाने के बाद खाएंगे कि ये हमारी स्वीट डिश आ रही है। सो उसमें जो फैट कंटेंट और जो गुड फैट्स भी होती हैं लेकिन बैड फैट्स भी होती हैं, तो जो फैट कंटेंट है वो जो बढ़ जाता है तो वो जाके मुजर सेहत होता है। सो अभी जैसे कि डॉक्टर साहब कह रहे थे द ट्रिक इज टू ईट लेस एंड ईट न्यूट्रिशियस। एग्जैक्टली हाँ, क्योंकि आप एक चीज़ नोट करो कि तीन निवालों या पांच निवालों के बाद भूख जो होती है वो सहर हो जाती है। अगर आप फोन सुनने चले जाएं जब आप वापस आएंगे तो आपको भूख नहीं होगी, भूख नहीं लगी होगी। इट टेक्स 15 मिनट्स फॉर द स्टमक टू रिकॉग्नाइज कि उसके अंदर खाना आ गया है। उस 15 मिनट्स में अगर आप सेंसिबली खा लें तो अच्छी बात है, एक निवाले को अच्छी तरह चबाएं। मैं एक थोड़ी सी बात आगे लेके जाऊँ, आप बिल्कुल सही कह रही हैं। मैं अक्सर अपने मरीजों को कहता हूँ कि जो फूड को टेस्ट चीज देती है ना वो टेस्ट बड्स होती है और टेस्ट बड्स तो सिर्फ मुंह में है। हाँ। जितनी देर आप मुंह में फूड रखेंगे इतना सा हिस्सा है सिर्फ टेस्ट, उतना आप एंजॉय हाँ। करेंगे। हाँ। अगर वही हिस्सा आप गल्प ना करें, आप वही हिस्सा मुंह में डबल टाइम के लिए रख लें, उतना ही मजा आएगा जो दोनों वालों से आएगा और आपका वॉल्यूम कम हो जाएगा फूड का। तो ये भी एक बड़ी मजे की बात है, टेस्ट बड स्टमक में नहीं होती, टेस्ट बड इंटेस्टाइन में नहीं होती। सो डोंट थ्रो योर फूड इनटू द स्टमक, जस्ट च्यू इट एंड एंजॉय इट। चले जी, एंजॉय करना चाहिए, लेकिन मैम हम एंजॉय मजीद भी करना चाह रहे हैं कि आप खीर में क्या क्या डालती हैं, क्योंकि पाकिस्तानी जो है वो खास तौर पर बड़े ज़्यादा शौकीन है खीर के, तो खीर में आखिर डलता क्या क्या है जो इतने शौक से हम खाते हैं। अच्छा जी, खीर एक जैसे डॉक्टर फजीन ने बोला कि हम खाने के बाद इसको इंजॉय करते हैं, लेकिन हमारे यहाँ लोग क्या करते हैं कि काफ़ी ज़्यादा क्वान्टिटी में खाते हैं। मीठा हमेशा सिर्फ होता है सिर्फ एक आध चम्मच चखने के लिए, ये नहीं होता कि आप पूरा पूरा उसका बाउल चखें। खैर बहरहाल, खीर एक बड़ी रिच किस्म की और हमारी जो लाहौरियों की बड़ी फेमस एक डिज़र्ट है हमारा, तो इसके लिए बेसिकली हम दूध ले रहे हैं, इसके अंदर हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, इसमें जाएंगे चावल, चीनी जाएगी इसके अंदर, इसमें क्रीम हम ऐड करेंगे, इसके अंदर मिक्स नट्स जाएंगे और जब ये बिल्कुल रेडी हो जाएगी तो इसको फिर हम चांदी के वर्क और थोड़े से नट्स के साथ इसको गार्निश करेंगे। ज़बरदस्त, चलें आप खीर बनाएं फिर हम एंड पे टेस्ट भी ज़रूर करेंगे और आप लोगों को भी टेस्ट करवाएंगे। अभी से मुंह में पानी आने लग गया खीर का सुनकर, जिस तरह से उन्होंने रेसिपी बताई है। अच्छा हाँ। तो डॉक्टर साहब, वैसे जो खीर की उन्होंने रेसिपी बताई है वो तो सारी हेल्दी चीज़ें हैं, तो फिर अगर हम कहें कि भाई हमने खाना है खीर को, तो अगर हम ज़्यादा खाएँ तो वो किस तरह से हमारे लिए नुकसान दी, क्योंकि सारी चीज़ें तो हेल्दी हैं। देखिए मैं आपको एक बात बताऊं, आजकल तीन चार चीज़ें जो हैं उन पर नज़र रखनी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आपको डॉक्टर साहब भी बताएंगे कि हमारी जो शरह है कोलेस्ट्रॉल बढ़ने की, यूरिक एसिड बढ़ने की, शुगर का हो जाना या बॉर्डरलाइन डायबिटीज़ जो है वो इतनी बढ़ गई है, और वो जो लोगों को 50 साल या 60 साल में होती थी अब खिंच के 20-25 साल की उम्र में, बिल्कुल ऐसे ठीक है, उसके ऊपर विटामिन डी डिफिशेंसी, तो ये सारी चीज़ें आपको अनहेल्दी तरफ लेके जाती हैं। और आपने ये ध्यान करना है कि आप चीज़ें तो खा रहे हैं हेल्दी, मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ ट्रिक है कि आप अमाउंट कितना खा रहे हैं। अभी अनम ने भी आपको कहा कि जो चखने के लिए होता है मीठा, दो तीन चम्मच होते हैं, लेकिन लोग मीठा और अभी डॉक्टर साहब भी आपको, हम आपको इस प्रोग्राम में ट्रिक्स बता रहे हैं कि आप किस तरह से अपने खाने इंजॉय भी कर सकें लेकिन उनको आप कम खाएं। तो ट्रिक्स हम ये बता रहे हैं कि एक तो जैसे डॉक्टर साहब ने कहा कि टेस्ट बड सिर्फ मुंह की हद तक
काफ़ी मुख्तसर है, सो टेस्ट इज़ कमिंग फ्रॉम देयर। इसलिए खाने को एक निवाले को अच्छी तरह चबाएं, जल्दी में मत खाएं, टीवी देखते हुए या ऐसी चीज़ एक्टिविटी करते हुए मत खाएं, क्योंकि आपका ध्यान उधर होता है। इसको हम कहते हैं माइंडफुल ईटिंग। जब तक आप अपने माइंड को नहीं बताओगे, लोग मैंने देखा है लुक में 2-3-4 खा के अच्छे खासे खाना शेयर हो जाता है, फिर कहते हैं हाय अल्लाह अब प्लीज़ फक्की लेके आओ ज़रा मेरा खाना हजम हो जाए। बिल्कुल वो नौबत नहीं आनी चाहिए, ठीक है। सो आप ज़रूर खाएं, इंजॉय करें। एज अ डाइटिशियन आई वुड नॉट स्टॉप पीपल फ्रॉम ईटिंग, बट सेंसिबली खाएं। सेंसिबिलिटी इज़ द नेम ऑफ द गेम। चले जी ठीक है, यहाँ पे मुझे ब्रेक का कहा जा रहा है, खीर भी बन रही है, लेकिन आप जो है आप हमें कॉल करिएगा और बताइएगा कि आपका कौन सा फेवरेट फूड है और आप कितनी खुराक में खाते हैं। फिर डॉक्टर साहब आपको बताएंगे, ट्रिक्स देंगे कि आपने अगर अपनी फेवरेट फूड है उसको कितना खाना है और इन्जॉय कैसे करना है। तो यहाँ पर लेंगे एक छोटा सा ब्रेक, स्टे विद अस। बात हो रही है खाबों की और पाकिस्तानी जो है खाबों के बड़े शौकीन हैं, लेकिन ये खाबे कितने आपकी सेहत के लिए अच्छे हैं और कितने नुकसानदेह, इसी पर हम बात करें। तो डॉक्टर साहब, क्योंकि शादियों का सीज़न इन है और शादियों में हमारे यहाँ पे बहुत ज़्यादा डिशेस भी होती हैं, वैसे तो वन डिश कर दी हो, लेकिन अभी भी कई जगहों पर खिलाफ वर्जी भी होती है, लोग काफ़ी ज़्यादा डिशेज़ जो हैं वो बनाते हैं और उनमें मसाले जो हैं बड़े ज़्यादा होते हैं, तो लोग जो हैं उनसे मतलब सब्र नहीं होता, वो कहते हैं हम सारे ही डिशेज़ को टेस्ट करें, सब कुछ को खाएँ, तो वो कितने नुकसानदेह होंगे उनके लिए। देखिए, हर एक को अपना खाने के मुतालिक जज होना चाहिए। इसमें एक तो थोड़ी सी आपको अपनी जेनेटिक्स का भी पता होना चाहिए। बाज़ लोग जो हैं वो थोड़ा खाते हैं और जल्दी मोटे, वज़न उन पे चढ़ जाता है। बाज़ लोग हैं उनके मेटाबॉलिज्म ऐसा होता है कि वो ज़्यादा भी खाते हैं लेकिन इतने वो वेट पुट ऑन नहीं करते। तो पहले तो आपको थोड़ा सा इस बात का ख्याल रखना चाहिए और इस बात का भी ख्याल रखना चाहिए कि आपके बैकग्राउंड में आपकी फैमिली में डायबिटीज़ तो नहीं है, तो उस चीज़ का ख्याल रखना चाहिए। अगर आपको ज़्यादा खाने का शौक़ है तो एक खाना पहले मिस कर दें ज़्यादा खा लें, लेकिन उसमें 2-3 चीज़ें हमें याद रखनी पड़ती हैं। जब हम खाना खाते हैं तो पहले वो एसोफेगस से गुज़रता है, वो जो फूड पाइप कहते हैं, उसके बाद वो स्टमक में जाता है। स्टमक में बहुत कॉन्सेंट्रेटेड हाइड्रोक्लोरिक एसिड होता है जो कि डाइजेशन में हेल्प करता है। बिल्कुल। लेकिन हमारी जो फूड पाइप है वो एसिड के लिए डिज़ाइन नहीं है। हमारी स्टमक की लाइनिंग जो है वो तो एसिड के लिए डिज़ाइंड है। अब फूड पाइप और स्टमक के बीच में जो जंक्शन है, लोअर एसोफेजियल स्फिंक्टर बोलते हैं, वो एक मसल है जो टाइटली क्लोज रहता है और वो स्टमक के एसिडिक कंटेंट्स ऊपर नहीं जाने देता। बिल्कुल। अगर आप ओवर ईटिंग करेंगे, अगर आप स्टमक को बहुत भर लेंगे तो वो अपना काम नहीं कर सकेगा। बिल्कुल ऐसे। और वो एसिडिक कंटेंट्स जो हैं वो फूड पाइप में जाएंगे। डॉक्टर साहब, वैसे तो लोग ये भी कहते हैं कि सर्दियों में वो खा लेते हैं बहुत ज़्यादा तो उन्हें डाइजेस्ट भी नहीं होता, इसकी क्या वजह है? देखिए, अगर आप ज़्यादा खाएंगे, स्टमक ने तो वो फूड आगे करना है जो एक खास हद तक डाइजेस्ट हो के आगे इंटेस्टाइन्स को प्रेजेंट करना है। अगर आप ऐसी चीज़ खाएंगे जो स्टमक को अभी खाने की आदत नहीं है या उसका वॉल्यूम ज़्यादा है, तो स्टमक उसको रिटेन करेगा जब तक कि वो उस पोजीशन में नहीं लेके आता, उस डाइजेशन की स्टेज पे नहीं लेके आता जो आगे से इंटेस्टाइन्स ने कबूल करनी है। बिल्कुल। तो स्टमक में रिटेन करेगा, जब वो रिटेन करेगा तो आप फिर ओके होंगे। बड़ी बात की है, ओके हो जाएंगे। डॉक्टर फरजीन, लेकिन अगर हम देखें कि जिस तरह से हमारे लाहौर में ख़ासतौर पर बड़ा ज़्यादा नाश्तों का चलता है दौर, कि जी सुबह सुबह जो है ना लोग इतने शौकीन होते हैं कि जी पाए खा रहे हैं, चने खा रहे हैं, लेकिन सारे ही चीज़ों में ऑयल भी होता है बहुत ज़्यादा, मसाले भी बहुत ज़्यादा होते हैं, बड़े स्पाइसेस होते हैं, तो वो कितनी मतलब नुकसानदेह होंगी उन लोगों के लिए? अच्छा, अब ये आप खुद ही हम सारे भी बड़े शौकीन होते हैं। सवाल में ना जवाब भी था कि ये सारे इसमें ऑयल भी होता है और सारी चीज़ें मसाले भी होते हैं। अब अगर मसाले कोई अच्छे पिसे हुए घर के होते तो बड़ी अच्छी बात है, ठीक है, और अगर ऑयल जो होता है वो कोई बड़ा अच्छा होता, वो एक ट्रांस फैट से भरपूर ऑयल होता है जिसमें पता नहीं कितनी दफ़ा तला जाता है चीज़ें, काले रंग का जो ग्रीस जिसके अंदर हम पूड़ियाँ तल के सुबह सुबह नोश फरमाते हैं, तो द थिंग इज़ के
हम ये मना नहीं करते कि आप बिल्कुल ना खाएं, हम बार बार ये कह रहे हैं कि आप ज़रूर खाएं, क्योंकि लेकिन कोशिश करें कि जैसे शेफ़ अना मैं इतनी अच्छी तरकीब बताती हैं खाने की, घर का खाना जो है वो आप उसको उसमें ज़्यादा इंडल्ज करें। अब लोग ये कहते हैं वो जी सलाह कब घर का खाना, वो जी वो हम तो हम वो नहीं खाना, वो उतना मज़ेदार नहीं होता। उसके लिए मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि बहुत सारे रेस्टोरेंट्स जो हैं वो टेस्ट इन्हेंसर्स यूज़ करते हैं जो कि और भी ज़्यादा आपकी मेदे के लाइनिंग के लिए मुज़िर होते हैं। और आपने इस चीज को मद्देनजर रखना है कि टेस्ट एनहांसर्स ना सिर्फ आपके मेदे के ऊपर काम करते हैं बल्कि आपके दिमाग की नर्व्स पे भी काम करते हैं। वो उससे इतना ज्यादा, चूंकि उन्होंने टेस्ट को आपको बताना होता है बहुत बढ़ के, तो इसलिए आपकी न्यूरॉन्स बहुत ज्यादा एक्साइट होती हैं। बिल्कुल ऐसे जैसे कि कई एक हमने रिसर्च की थी अजीनोमोटो पे, क्योंकि अजीनोमोटो नॉट एज ए नमक बट टेस्ट एनहांसर यूज होता है, तो हमने रिसर्च की कि बिल्कुल जैसे मिर्गी के पेशेंट्स होते हैं एपिलेप्सी में जिस तरह न्यूरॉन्स डिस्चार्ज करती हैं, वैसे जब आप अजीनोमोटो लेते हो और आपको जायका बड़ा अच्छा आता है, बड़े लुक में खा रहे होते हो जी भर भर के और शोरबे, एक्चुअली आप सारी चीज़ें गलत इस्तेमाल कर रहे होते हैं। सो घर का इस्तेमाल करें, अगर बाहर जाना ही जाना है तो थोड़ा इस्तेमाल करें, भूख रख के खाएं, हमारा इस्लामिक प्रिंसिपल भी है भूख रख के खाएं, तो जिंदगी का खाना, जिंदगी में खाना ऐसे खाना चाहिए कि वो और भी अल्लाह ताला देंगे, ये जिंदगी का आखिरी खाना नहीं है। बिल्कुल ऐसे ही है। चलिए खाने में क्या क्या एहतियात बरतनी चाहिए वो भी हम अनम से जानेंगे, लेकिन उससे पहले एक कॉलर हमारे साथ मौजूद है, आमिर। अस्सलाम वालेकुम आमिर। जी अस्सलाम वालेकुम मैम। वालेकुम अस्सलाम आमिर, क्या खाते हैं शौक से और कितना खाते हैं? जी मैडम, खाना तो जब होते हैं शादी फंक्शन वगैरह तो मैं अक्सर ये अपना बनाता हूँ डिसिप्लिन के, दोपहर का खाना नहीं खाता, और शादी पे जब जाता हूँ शाम को तो फिर काफ़ी ज़्यादा मतलब के खा लेता हूँ। तो इससे ये है कि वो खाना तो हजम हो जाता है, लेकिन वो दोपहर का जो खाना छोड़ता हूँ उससे कोई बॉडी में कोई वीकनेस वगैरह तो इसका कोई तो इशू नहीं था, ये डॉक्टर साहब से मेरा सवाल था। चल ठीक है, अभी बता देते हैं डॉक्टर साहब, वो कह रहे हैं वैसे दिन में तो नहीं वो खाते, लेकिन रात की शादी के लिए उन्होंने अपना स्टमक खाली किया होता है, तो क्या उनका कह सकते हैं इनका क्या हल निकालने पर? खाने ये मेरा ख्याल है कि वो एक रीजनेबल सी चीज़ करते हैं कि अगर उन्होंने शौक से रात का खाना खाना है तो दोपहर का खाना स्किप करें, स्किप कर दी। इसमें आपको जो वीकनेस है वो इट वुड बी मोर साइकोलॉजिकल वीकनेस कि खाना नहीं खाया हुआ तो वीकनेस हो रही है। हम रोज़े भी रखते हैं तो बड़ी लंबी अरसे फास्टिंग करते हैं, ये आपको बताएंगी कि फास्टिंग जो है लोग 16-16 घंटे की फास्टिंग करते हैं, तो जस्ट बी स्ट्रॉन्ग, देर इज़ नो रीज़न कि आप आपको कोई वीकनेस हो या आपको फेंट हो जाए, आपने इस खुशी में आप ना खाना खाएंगे जी आपने रात को पेट भर के खाना खाना आपको वीकनेस नहीं होगी। ठीक है, चलें जी अनम आप बताएं वैसे खाना बनाते वक्त हमें कौन कौन सी एहतियाती तदाबीर हैं जो अपनानी चाहिए और क्या क्या कुछ डालना चाहिए कि हमारी जो सेहत है उससे अच्छी रहे? अच्छा, जब आप खाना बनाएं तो जैसे कि अभी डॉक्टर फजीन ये बात कर रही थी कि आपने अगर कुछ खाना है ना तो मुझे ऐसा लगता है कि आपको क्वालिटी वाली चीज़ खानी चाहिए, कम से कम आप थोड़ी खा लें लेकिन खा क्वालिटी वाली रहे। तो मैं ये कहती हूँ कि आपको तकरीबन जैसे कि ऑयल, अब इतने अच्छे अच्छे ऑयल आ चुके हैं, ब्रांड इंडोर नहीं करना चाहती बट बहुत से ऐसे अच्छे अच्छे ब्रांड हैं जो आप अपने घर में यूज़ कर सकते हैं, आप हेल्दी कुकिंग कर सकते हैं, आप अपने खानों में ऑलिव ऑयल का इस्तेमाल करें। बिल्कुल, तो ये वो चीज़ें हैं जो आप रेगुलर अपने खानों में यूज़ कर सकते हैं, इसके लिए कोई इतना कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। अदर देन आप जहाँ पर फ्राइड चीज़ें खा रहे हैं वहाँ पर आप उनको एयर फ्रायर आ गए हुए हैं, आप उनको उसके अंदर करें और हेल्दी फूड की तरफ आएँ और हेल्दी चीज़ें खाने की कोशिश करें। और हमारे क्या होता है कि वेजिटेबल्स को लेते हैं उसको बहुत ज्यादा पका लेते हैं और उनकी बेचारों की वो सारी वो विटामिन्स और उनके अंदर जो जो चीजें होती है सब खत्म हो जाता है, बस वो एक सालन आपके सामने पड़ा होता है, अदर देन उसके अंदर कुछ भी नहीं होता। तो मैं ये कहती हूँ कि कुकिंग टाइम को थोड़ा कम करें, चीज़ों को हेल्दी पॉइंट ऑफ व्यू से खाएं। हमारे व्यूवर्स को टिप्स दीजिएगा ना, भी हम आपसे टिप्स लेते रहेंगे। बिल्कुल डॉक्टर साहब, वैसे अभी बात कर रहे थे जिस तरह से डॉक्टर साहब ने भी कहा है कि वीकनेस वगैरह उन्होंने कॉलर ने कहा कि हो जाती है इस तरह से, और फास्टिंग वगैरह मतलब 15-16 आवर्स जो है वो मतलब इंसान कर सकता है, तो कैसे कर सकते हैं 15-16 आवर्स हम फास्टिंग?
कैसे कर सकते हैं जैसे करते हैं इतने रोजों में? आप ये देखें ना कि रोजों में, देखिए मेरी बात सुने, मैं आपको एक बात बताऊं, दुनिया भर में एक ट्रेंड ऑन है जिसका नाम है इंटरमिटेंट फास्टिंग, ठीक है? सो हमारे तो रिलीजन ने कितने सौ साल पहले आपको गाइड कर दिया कि आपने क्या करना है. ये एक ऐसी चीज है इंटरमिटेंट फास्टिंग जिसमें पानी पी सकते हैं, हर्बल टीज पी सकते हैं, लेकिन आपने 12 से 16 घंटे तक का एक ना खाए बगैर रोजा रखना है. और उसमें कहा जाता है कि जितना आप फास्टिंग बॉडी को कराते हैं उतना ही आपके सेल्स जो हैं वो नए रिन्यू होते हैं, नए रीजेनरेट करते हैं. आप ये चीज़ मैं आपको एक तवज्जो दिलाऊं, नोटिस कराऊं कि जितने लोग फिलोसोफर्स थे या बहुत, जैसे बुद्धा का नाम लिया जाता है, बहुत सारे नाम लिए जाते हैं, तो ये लोग जंगलों में निकल जाते थे और दे यूज टू फास्ट. जब आप फास्ट करते हैं, जब आप अपनी बॉडी को कम खाना देते हैं, तो आपका ब्रेन भी ज्यादा काम करता है. उसका मजीद पैरेलल मैं आपको ये बताऊं कि जब आप दोपहर का खाना खाते हैं तो आपको कुगी चढ़ जाती है और आप वो बिरयानियां और वो खा खू के काम भी नहीं होता दफ्तरों के अंदर. सारे लोग 12 बजे के बाद रिटायर हो जाते हैं कि जी खाया है कुछ. तो द थिंग इज कि आपका, जिसको हम स्टील इफेक्ट कहते हैं, कि जब आप खाना खाते हो तो सारा जो ब्लड है आपके स्टमक में चला जाता है, ब्रेन में खाक जाना है. बिल्कुल. तो इसलिए अलर्ट रहने के लिए, एक्टिव रहने के लिए, सिर्फ पतले रहने के लिए नहीं, फिट रहने के लिए, आप खाना खाएं, गजा का इस्तेमाल करें. किस तरह से खाना खाना चाहिए और उसकी रूटीन क्या होनी चाहिए, किस तरह से अपने आप को फिट रख सकते हैं, इस पर भी मैं आपसे बात करूंगी. एक कॉलर हमारे साथ मौजूद है जद्दा से, वकास. अस्सलाम वालेकुम वकास. ये वाले सलाम, वंडरफुल शो एज यूजुअल. बहुत जबरदस्त टॉपिक आप डिस्कस करते हैं और इट्स रियली हेल्दी शो फॉर द पाकिस्तान. और जो इसमें खाने में बात हो रही है, फर्स्ट मुझे 2 मिनट दीजिएगा, मैं थोड़ा सा जल्दी में क्योंकि आई एम गेटिंग लेट फॉर ऑफिस. दूसरी बात ये कि जो डॉक्टर साहबा बात कर रही है इंटरमीडिएट फास्टिंग के ऊपर, दैट्स अमेजिंग, बहुत जबरदस्त आइडिया वो दे रही है और यही, बल्कि मैं इसको फॉलो भी कर रहा हूँ. और आपकी जो शेफ बात कर रही है कि हमें नेचुरल रेमेडीज की तरफ जाना चाहिए जिसमें आपका ऑलिव ऑयल है और वेजिटेबल किस तरह हमें लेना चाहिए, यही चीज. दूसरी को चीज पाकिस्तान में तो बैठ के हम लोग नाश्ते में पाए और नान, फिर लंच और फिर डिनर, फिर हम कहते हैं कि जी हमारे पास ब्लड प्रेशर, कोलेस्ट्रॉल. हमें ये चीज़ डिस्करेज करना होगी कि जो हम 3-3 टाइम में माशाल्लाह एक सवाब समझ के खाना खाते हैं ना, इट्स नॉट अ हेल्दी. ये चीज़ हमें डिस्करेज करना होगी लोगों के अंदर कि अब जब भूख लगे आप फिर खाएं, देन उसके बाद डेफिनेटली आप बीमारियों से भी दूर रहेंगे और आप एक सुन्नत अमल भी अदा करेंगे और फास्टिंग भी अफकोर्स इसमें आपको फ़ायदा देंगे. जी बिल्कुल जी, हम भी इसीलिए बैठे हैं यहाँ पर कि लोगों को अवेयरनेस दें कि वो जो है ना अपने आप को फिट रखें और बहुत ज़्यादा जो है ना खाबों पर ज़्यादा कंट्रोल रखें. एक और कॉलर मौजूद है, मोहम्मद शाहिद. अस्सलाम वालेकुम. जी वालेकुम सलाम. जी शाहिद, आप क्या बात करना चाहते हैं? मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि हम जब भी खाना खाते हैं सुबह, बेशक नाश्ता भी करते हैं ना, तो नींद आ जाती है फौरन. ठीक है, नींद आ जाती है. जी नींद क्यों आ जाती है वैसे डॉक्टर साहब खाना खाने के बाद? ये डॉक्टर साहब पहले ही बता चुकी हैं कि जब आप ज़्यादा पेट भर के खाते हैं तो आपका जो स्टमक है, आपकी ब्लड सर्कुलेशन का बहुत बड़ा हिस्सा वो ले लेता है और एक किस्म का स्टील इफेक्ट है, ब्रेन की ब्लड सप्लाई थोड़ी कम हो जाती है, ना सिर्फ नींद आती है, जिस्म भी ढीला पड़ जाता है. वो इस वजह से कि जो कंसंट्रेशन हो रही होती है वो स्टमक की तरफ हो रही होती है और बाकी एक्टिविटीज़ को हैंड ब्रेक लग जाती है, तो इस वजह से नींद आ जाती है. और इसी का उल्टा ये आपको समझा रही थी कि अगर आप अलर्ट रहना चाहते हैं तो फिर बड़ा सोच समझ के खाना खाएं. लेकिन ये जो मरगन चीज़ें हैं, चटपटी चीज़ें हैं, दे गिव यू प्लेजर, ठीक है, एंड यू कांट माइनस प्लेजर आउट ऑफ योर लाइफ. सिर्फ आपने बैलेंस ये क्रिएट करना है कि उसको प्लेजर की हद तक रहने दें. इफ यू आर पुटिंग ऑन वेट विद दैट, या इफ यू हैव अ हिस्ट्री ऑफ डायबिटीज या हाई कोलेस्ट्रॉल, देन यू हैव टू वॉच. अदरवाइज वी नेवर से स्टॉप हैविंग प्लेजर.
ईट बट ईट सेंसिबली सेंसिबली ईट हम लोगों को ना बैलेंस रखना चाहिए हर चीज़ में। डॉक्टर फरजीन, आप हमारे व्यूवर्स को ज़रा रूटीन बता दें कि किस तरह से उनको खाना खाना है और कितनी मकदार में खाना है कि वो अपने आप को फिट रख सकें आपकी तरह बिल्कुल। देखिए जी, बात यह है कि एक ज़माने में होता था हाइट और वेट चार्ट्स होते थे, ठीक है, वो अब उसके बारे में डाइटिशियंस इतनी बात नहीं करते। कहते हैं द वेट एट विच यू लुक एंड फील योर बेस्ट इज़ योर आइडियल वेट, जो कि आपकी उम्र के हिस्से में वेरी करता रहता है। एक ज़माना होता है कि आप थिन होते हैं, बिल्कुल साइज जीरो पे भी सर्वाइव कर रहे होते हैं, एक टाइम आता है आप रिस्पॉन्सिबिलिटी ज़्यादा, एज थोड़ी बढ़ गई और कुछ आपको वेट गेन होता है जो कि विच इज़ गुड वेट। अच्छा, अब सबसे पहली चीज़ कि अपनी आप खाना शाना जो आप खा रहे हैं ज़रूर खाएं, लेकिन एक्सरसाइज को अपनी लाइफ में से मत निकालें। जो वर्ल्ड हेल्थ एसोसिएशन है, ऑर्गेनाइजेशन है, उन्होंने रिकमेंड किया हुआ है कि आप वॉक करें तकरीबन 20 मिनट रोज़ के, चहलकदमी करें। उसमें ये काउंट नहीं होता कि सीढ़ियाँ चढ़ ली, घर का काम कर लिया, दैट्स एक्टिविटी। हमें चाहिए वर्कआउट, तो कम अज़ कम 20 मिनट आप हफ्ते में 6 दिन तो ज़रूर करें, पहली बात। दूसरी चीज़ है कि अपने आप को चाको चौबंद रखें। तीसरी चीज़ यह है कि पानी ठंडा मत पिए। अगर आपने पानी अगर आपने पीना है तो आप खाने से पहले पिए, दरमियान में सिपिंग कर सकते हैं, खाने के फौरन बाद तकरीबन आधा घंटा पानी मत पिए। और पानी का, चूंकि अब सर्दियां आ गई हैं, तो हम एक काम कर सकते हैं कि पानी को हम कोसा या ल्यूकवॉर्म टेम्परेचर पर पी सकते हैं, जैसे चाइनीज़ लोग कावे पीते हैं और इसके अलावा इस तरह का पानी पीते हैं और उनकी सेहतें देखें, बड़ी स्किन बड़ी अच्छी होती है, तो वो आपकी डाइजेशन में भी एड करता है अगर हम पानी थोड़ा सा गर्म उसमें लें। चाय और कॉफ़ी, ये बहुत ज़्यादा मशरूब चलते हैं, जा भाई चाय ले आ, जा भाई कॉफ़ी ले आ, आए ने डॉक्टर साहब, इन्होंने कॉफ़ी पिलाई है, चाय पिलाई। अच्छा, टू मच जो है एसिडिटी इश्यूज करती है, तो इसलिए बेहतर है कि हम ग्रीन टीज, हर्बल टीज, हमें ग्रीन टी ही सूझती है पीने को, वरना बहुत सारी हर्बल टीज है, मसलन मोतिया की चाय है, हिबिस्कस फ्लावर होता है उसकी चाय है, इतनी सारी और चीज़ें, ये दारचीनी का कावा है, इलायची का कावा है, सौंफ का कावा है, जो आपको डाइजेशन में भी मदद देगा। सो इस तरह की चीज़ों पर कॉन्सेंट्रेट करें और रात का खाना लेट नहीं खाना, लेट नहीं खाना, हाँ, जो 6-7-8 मैक्सिमम आपकी हाथ धोना चाहिए। और प्लीज, शादियों का सीजन है तो फिर वो 9 पे पहुंच जाता है खाना, वैसे वो भी मेरा हाल इतना तो ठीक है कि नहीं उससे भी पहले। अच्छा, मेरी एक राय है कि बिल्कुल भूखे रह के खाना, जैसे आपके कॉलर कह रहे थे कि मैं बिल्कुल भूखा ना रहे, उस दिन सूप ले लें या कोई सैलड ले लें, क्योंकि जब आप वो खाना खाएंगे तो आपको इतना हाबड़ा पड़ा होगा कि आप पागलों की तरह खाएंगे, ठीक है। सो इसलिए अपनी भूख को ना, जैसे डॉक्टर साहब कह रहे थे कि सेंसिबली उससे डील करना सीखें। अच्छा, हमें बाकी सारी चीज़ें समझ आ जाती हैं कि कपड़े कहाँ से लेने जाने हैं, उन पर लेस ये लगानी है, उन पर बटन ये। अच्छा, अपनी हेल्थ को, अपनी बॉडी को हम पढ़ते नहीं हैं। ये बहुत ज़रूरी है कि आपकी बॉडी के क्या रिस्पॉन्सेज आते हैं, इसको पता होना चाहिए, बिल्कुल ऐसी है। एक कॉलर हमारे साथ मौजूद है, नाहिद खान, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मैंने डॉक्टर साहब से सवाल करना था, मैं ना सुबह मकई की रोटी साथ के साथ डेली नाश्ता करता हूँ, इसका कोई नुकसान तो नहीं? नहीं, मकई की रोटी का बिल्कुल कोई नुकसान नहीं है, साग भी बहुत अच्छा है। ग्रीन वेजिटेबल्स जो होती हैं वो पेट में एंटी कॉन्स्टिपेटिंग इफेक्ट होता है उनका, बस उसके साथ आप ये देख लीजिएगा कि बहुत ज़्यादा घी या मक्खन अगर इस्तेमाल करेंगे और अगर आपके फैमिली में हार्ट डिजीज़ है तो फिर आपके कोलेस्ट्रॉल को वो एडवर्सली इफ़ेक्ट करेगी। अदरवाइज न्यूट्रिशियस भी है और डिलीशियस भी है, ओवर ईटिंग ना करें, आई थिंक यू विल बी फाइन। अच्छा, उसमें मैं डॉक्टर साहब की एक बात को आगे लेके चलते हैं। डॉक्टर साहब ने कहा कि न्यूट्रिशियस है, विच इज़ वेरी ट्रू, लेकिन अगर आप मकई की रोटी को अनम बताएंगी इतना चोपड़े ना और उसको हल्का सा ऊपर से ब्रश करके ऑलिव ऑयल से बेक कर लें तो वो बहुत अच्छा जायका बनता है, और जो हम तड़के ऑयल साग के ऊपर इतने सारा ऑयल यूज करते हैं वो ना लगाएं, वो कम लगा लें, ऑलिव ऑयल में लगा लें, मक्खन भी यूज कर सकते हैं उसकी जगह, मक्खन घर का मक्खन वही तो बात आ गई ना कि फैट हम सुबह सुबह बहुत नहीं कंज्यूम करनी चाहिए, क्योंकि पता है वो एक जमाना था मक्खन साग और मकई की रोटी का, जो लोग हल चलाते थे, फसलों में काम करते थे, हमने ये खा के जाके बैठ जाना, अच्छा जी लो हूं चाय लेके आओ जरा हाजमा करिए, तो वो सारा हम ना अच्छी चीज को भी ना गड़बड़ कर जाते, गड़बड़ हो जाती है। चलें, एक और कॉलर मौजूद है, शाहिद घुमर, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम जी। जी शाहिद, क्या बात करना चाहते हैं आप? जी मैंने ये डॉक्टर साहब से सवाल करना था कि मैं डायबिटीज का पेशेंट हूँ और मेरी एज है 40 ईयर, तो मुझे तकरीबन 2 ईयर हो गए हैं इस डायबिटीज में,
और मैं मेडिसिन भी यूज कर रहा हूँ, मेरे लिए जो इंसुलिन तो नहीं, मेडिसिन यूज करता हूँ जी, टैबलेट वगैरह। और इसमें ज्यादा मसला मुझे वो खाने में आता है जी, कि मैं अगर आप जैसे आज आप खीर का बता रही हैं तो मैं मीठे में ज्यादा थोड़ा सा ले लूँ तो मेरी प्रॉब्लम डिक्लेयर हो जाती है, शुगर अप हो जाती है। रोटी जो गंदम की है अगर वो भी मैं 2 चपातियों से 3 चपातियां खा लूँ तो उससे भी मसला बन जाता है। वेट मेरा 98 है और 98 kg। और इससे दूसरा कि मैं क्या क्या एहतियात कर सकता हूँ इस एज में, यानी दिन ब दिन मेरी जो सेहत है वजन भी कम हो रहा है और ऐसे कह लें कि मोटापे से मोटापा भी कम हो रहा है। ये मुझे तशवीश है, वैसे तो लोग मोटापे से परेशान होते हैं लेकिन मैं मोटापा कम होने की वजह से परेशान हो रहा हूँ कि जितनी मेरी हाइट है और वो सब कुछ है उसमें उतना मुझे मेरा होना चाहिए। तो देखिए सबसे पहले आपको अपनी ना BMI बॉडी मास इंडेक्स पता होना चाहिए कि आपकी इतनी हाइट है इतना वेट है। उससे एक फॉर्मूला से BMI आप आराम से गूगल पे जाके BMI चेक कर सकते हैं और फिर आप ये देखें कि आपकी हाइट वेट में आइडियल BMI क्या है, क्या आपकी BMI उससे ज़्यादा है या आपकी BMI उससे कम है, उसके मुताबिक आप अपने वेट को एडजस्ट कर सकते हैं। बाकी अगर आपको मीठा पसंद है तो कुछ आर्टिफिशियल स्वीटनर्स हैं जो नेचुरल सोर्सेज से हैं, स्टीविया, हाँ 2-4 शुगर्स हैं, उनके ब्रांड नेम तो मुझे आते हैं, एक का नाम सुक्राल है, स्प्लेंडा के नाम से भी है। ये नेचुरल शुगर्स हैं लेकिन ये आपकी ग्लूकोज को ज़्यादा नहीं करती, आपकी डायबिटीज़ को ख़राब नहीं करती हैं। तो ये आप जो भी आपका खाना कुक करता है या मीठा बनाता है उनको कहें कि शुगर की जगह ये इस्तेमाल करें तो आपको जायका भी आएगा और शुगर के नुकसान भी नहीं होंगे। और ओवरऑल आपको देखें विल पावर बड़ी इस्तेमाल करनी पड़ती है एंड यू शुड नो व्हेन टू स्टॉप। अगर आपको मज़ा आ रहा है और आप खाते जा रहे हैं, दो सेकंड हेल्पिंग थर्ड हेल्पिंग, खाना खाने के आधे घंटे बाद अगर आप ये महसूस कर रहे हैं कि जी ज़्यादा खा लिया है तो ये आप लेट महसूस कर रहे हैं। आपको खाने के दौरान ही या अगले खाने पर आपके लिए आपको सबक हासिल हो जाना चाहिए कि इतना खाना मैं नहीं खा सकता। आपकी जो स्टॉपिंग रूल्स हैं वो आपको अपने लिए बनाने हैं। सो इसके अलावा जो ज़्यादा चीज़ें जिनमें चीनी है, जलेबियां हैं, मिठाई है, बहुत ज़्यादा मीठे फल हैं, इनको आहिस्ता आहिस्ता इनका जायका अपने जहन से उतार दें। और इसके साथ साथ जिस तरह बताया गया है, एक्सरसाइज जो होती है, जो एक्सरसाइजिंग मसल्स होते हैं वो इंसुलिन की बग़ैर शुगर को बर्न कर सकते हैं। सो आपके अंदर इंसुलिन की कमी है लेकिन फिर भी अगर आप एक्सरसाइज करेंगे तो आपके स्केलेटल मसल जो है ना आपके ग्लूकोज को लेवल कम कर देंगे। डॉक्टर साहब ने बड़ी तफसील से वैसे उनको बता दिया, उन्होंने जो क्वेश्चन किया था ना बड़े तफसील उन्होंने बताया कि और अब हम उम्मीद करते हैं कि आप इन चीज़ों पे अमल भी करेंगे और जो है ना मुनासिब खाएंगे। और चलें जी अब देखते हैं, मैं देखूँ वैसे अनम के पास जाती हूं और देखती हूं कि अनम ने खीर जो है किस तरह की बना ली और कितनी बनी और किस तरह की सजावट की है। जी अनम, खीर कहाँ तक पहुँची है, बन गई आपकी खीर? जी खीर बन गई है, उसको चांदी के वर्क और मिक्स नट्स के साथ गार्निश कर दिया है। ये बड़े मजे की लग रही है वैसे, अभी से मुंह में पानी भी आ रहा है मेरे तो, की खुशबू भी आ रही होगी। डॉक्टर फरजीन का भी अभी वहीं बैठ के वो भी कह रही होंगी मैंने भी वही अभी से खाना शुरू कर दूं, उनका तो दिल कर रहा होगा। आते खा लें डॉक्टर फरजीन थोड़ी। देखिए अनम के खाने तो मैं कभी, चलिए रेसिपी मतलब बता दें हमारे व्यूअर्स को कि आपने किस तरह से बनाया। बहुत सिंपल है खीर बनाना। आपने क्या करना है कि मैंने 1 लीटर दूध लिया था, उसमें तकरीबन 2 कप के करीब हमने इसमें पानी ऐड किया, साथ ही इसके अंदर शुगर ऐड कर दी, चावल ऐड किए, ऐड करने के बाद इसको पकने के लिए छोड़ दिया। अब वो आहिस्ता आहिस्ता खीर को पकने में टाइम लगता है, तकरीबन कोई आप समझे कि वो 2 घंटे आप निकाल लें अपनी खीर को बनाने के लिए, तो उसको पकने दें। अब वो आहिस्ता आहिस्ता जैसे जैसे पकती जाएगी आप इसी से मैं अपने कैमरे में अगर दिखाऊं जरा देखें जरा, ये बड़े मजे की लग रही है। इसकी थिकनेस आप देखें, आपको ये साइड से इसकी अंदाज़ा हो जाए, जब खीर उबलना शुरू हो जाए और वो बाहर आना शुरू हो जाए, दैट मींस वो टाइम होता है जब आपको ये पता चल जाए कि खीर बिल्कुल डन होने वाली है। तो बस जैसे ही वो गरम बबलिंग गरम भी अभी हो गया वैसे बड़े मजे से बिल्कुल, अगर आप टेस्ट करना चाहें तो मैं आपको बिल्कुल टेस्ट करा सकती हूँ। तो
आप ये बिल्कुल टेस्ट कर सकती हैं अगर आप करना चाहें तो। चलें जी, हम वैसे ये टेस्ट करती हूँ मैं अभी, तो फिर उसके बाद मैं बताऊँगी। लेकिन अभी वैसे मुझे ब्रेक का काज आ रहा है, लेकिन ब्रेक ले लेती हूँ, ब्रेक के बाद मैं आपको बताऊँगी ये खीर कितने मज़े की है। वैसे तो बहुत शुक्रिया ना आपका भी, और डॉक्टर साहब आपका भी बहुत शुक्रिया, डॉक्टर प्रोफेसर साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। तो हमारे व्यूवर्स यकीनन उन्होंने खीर की रेसिपी भी सीख ली होगी और बहुत सारी जो हमने टिप्स दी हैं उनको भी सीख लिया होगा। तो हम यहाँ पर लेते हैं ब्रेक और खाते हैं खीर, और आप हमारे साथ ही रहिएगा जनाब। जनाब ये बड़ी प्रॉब्लम है हर एक के लिए ही, ना सिर्फ लड़कियों के लिए बल्कि लड़कों के लिए भी आजकल बड़े मसाइल हो रहे हैं। खीर महासे कैसे बनते हैं, क्यों बनते हैं, इनसे बचा कैसे जाए, और इनका कोई मुकम्मल इलाज भी है या नहीं, इसी पर आज हम तफसील से बात करेंगे। अपने गेस्ट से आपका इंट्रोडक्शन करवाती चलूँ तो स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं माहिर अमराज जल्द, डॉक्टर अली कासमी, बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपके वक्त का। इनके साथ साथ हमें ज्वाइन कर रही हैं माहिर अमराज जल्द डॉक्टर अर्मिला जावेद, जो कि बड़े अरसे बाद हमें ज्वाइन कर रही हैं। डॉक्टर अर्मिला बहुत शुक्रिया आपका भी, व्यूवर्स हमारे आपके इंतजार में, उनकी आंखें सफेद हो गई होंगी कि आपसे इतने अरसे बाद हमारा रब्ता हुआ है दोबारा से। थैंक यू वेरी मच इकरा, सो नाइस ऑफ यू। आई एम सॉरी पहले आपको टाइम नहीं दे सकी थी, थोड़ा सा बिजी थी, लेकिन इंशाल्लाह कोशिश करूंगी कि टाइम जरूर दूँ। चले जी, बहुत शुक्रिया डॉक्टर अर्मिला। पहले तो डॉक्टर साहब आपसे गुफ्तगू आगाज़ कर लेते हैं, आखिर ये जो कील महासे हैं जिसे पिम्पल्स कह लें, एक्ने कह लें, ये बनते क्यों हैं, वजह क्या है? इस तरह के ये द मोस्ट कॉमनेस्ट डिजीज़ है जिसके बारे में हम बात करने लगे हैं, कील महासे और उसका जो आगे चलना है सारा। ये एक ब्रेड एंड बटर होता है एक हर डॉक्टर का, समझ लें 80-90% जो पेशेंट्स हमारे होते हैं वो इस चीज़ के आते हैं इसके, क्योंकि हर बच्चे ने जब एक उम्र में जाना है तो उसको ये चीज़ स्टार्ट हो जानी है। याद रखें कोई ऐसी डिजीज़ स्किन की कोई भी चीज़ हो जिसकी अगर आपको जड़ का पता चल जाए, बीमारी में रूट कॉज का पता चल जाए, तो आप उसको ठीक कर सकते हैं, और अगर किसी की जड़ का नहीं पता तो आप उसको ठीक हुआ को पता ही नहीं कहाँ से उठ रहे। तो ये वो आज हम डिस्कस करने लगे हैं कि जिसका हमें जड़ पता है कि क्या चीज़ है। अगर आप किसी पौधे की या किसी जगह की जड़ को काट दें तो वहाँ से पौधा उगेगा नहीं, अगर ऊपर से काटते जाते हैं तो वो तो दोबारा आ जाएगा। सेम इज़ द केस विद एक्नी, कील महासे, और इसका जो पहला स्टेज है दैट इज़ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट इसके अंदर। अगर हम पहली स्टेज पे किसी चीज़ को रोक लें तो वो आगे फिर बढ़ेगी नहीं उस स्टेज में। फॉर एग्जांपल पहली स्टेज जिसे हम कहते हैं वो होता है कोमोडोन्स का, ब्लैक हेड्स और वाइट हेड्स बनते हैं। अब ये बनते क्यों हैं पहले मैं बताना चाहूँगा, ये बनते हैं इनके रीजन्स होते हैं कुछ लो, तो मैं आपको इतने रीजन्स बता सकता हूँ मगर जो मेजरली तीन चार रीजन्स बताता हूँ। पहला रीज़न होता है जेनेटिकली, कि जेनेटिकली आप पेरेंट्स से आप अपने स्किन इनहेरिट करते हैं, और वहाँ पर से अगर पेरेंट्स को अपनी ज़िंदगी में कील महासे आए हैं तो बच्चों में बहुत चांसेस हैं, दोनों के अंदर चांसेस हैं आने के। सेकंड आता है हार्मोनल, जब बच्चे बलोगत प्यूबर्टी एज पे आते हैं तब हमारे ग्लैंड्स हैं स्पेशल, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये जो ग्लैंड्स होते हैं सेबेशियस ग्लैंड्स, इनकी सिक्रीशंस होती हैं, ये अंदर से एक सिक्रीट करते हैं एक मटेरियल जो ऊपर जाके स्किन को समझे क्लॉग कर देता है, ब्लॉक कर देता है, और जब वो ब्लॉक करता है ऊपर जाके स्किन को, वो सेक्रीशन जो ब्लॉक करेगी नीचे उसके हमारे नॉर्मल कमेंसल एक बैक्टीरिया है जरासीम जो ग्रो करना शुरू करता है, क्योंकि वो बैक्टीरिया जो है उसको ऑक्सीजन नहीं चाहिए होती, ऊपर जाके जब ब्लॉक हुआ सीबम की वजह से वो पोर ब्लॉक हो गया तो नीचे बैक्टीरिया ने ग्रो करना शुरू कर दिया। तो पहला स्टेज यहाँ से एक्नी का शुरू हो रहा है। तो उसमें कहने का मकसद क्या, अगर आप पहले स्टेज को रोक लें तो एक्नी आगे नहीं जाएगी, पिंपल आगे नहीं बनेगा। फॉर एग्जांपल यही जो आपके ब्लैक हेड्स वाइट हेड्स बन रहे हैं, अगर आप इनको यहाँ से रिमूव कर दें, अगर आप इनको उतार दें ख़त्म कर दें तो देन ये अगले स्टेजेस के ऊपर आप नहीं जाएंगे। अगला स्टेज तो फिर पैप्यूल है, पस्चूल है, नोड्यूल है, सिस्ट है, बहुत बुरे हाल हैं एक्नी के अगर उससे आप आगे जाने दें। तो हम बात करें अगर हम पहली स्टेज पे इसको रोकें, बिल्कुल ऐसे, अब उसके अंदर क्या है चीज़ें जिससे हम रोक सकते हैं। वैसे खाने पीने से भी आप देखें कि आप भी अगर कभी ज़्यादा कोई मीठा खा लें, मुरगन खा लें, तो आपको भी इस तरह हो जाती है, एक्सपीरियंस है अभी हो रहा है मेरे साथ। तो इसलिए हम हमेशा कहते हैं कि ये चंद चीज़ें हैं कि जो रीजंस इसमें बनते हैं। अब पॉइंट आता है कि अगर ब्लैक हेड्स वाइट हेड्स बन गए टू स्टार्ट विद, सबसे पहले ये दो चीज़ें बनती हैं, तो आपने उसका करना क्या है? इसके लिए क्रीम्स बनी हुई हैं, विटामिन ए ट्रेटिनॉन क्रीम्स होती हैं, डैपलिन वगैरह हैं, आप देते हैं मगर इनका इतना अच्छा रिजल्ट नहीं है, ये इतना अच्छा उसको स्क्रिप ऑफ नहीं ऊपर से करती। फिर आप उसके बाद खुद
बाजार से कोमोडोन एक्सट्रैक्टर्स वगैरह लेते हैं, मगर बहुत ज़्यादा चेहरे पे ये चीज़ हो तो कोई दवाई काम नहीं करती इसके अंदर, मैं बता दूँ इसमें। इसमें देन डॉक्टर साहब आपने खुराक की बात की, तो खुराक का अमल दखल होता है? जी, खुराक का अमल दखल इस सेंस में ज़्यादा होता है, मतलब ये नहीं, इस सेंस में है जिन लोगों को उस चीज़ से एग्रीवेट हो रही है एक्ने, तो हम कहते हैं भाई आपने दो चीज़ें मना करते हैं, एक चिकनाई वाली चीज़ें कम खाएं और एक मीठा, ये जिन में है। अगर कोई लोग कहते हैं हम तो बहुत खाते हैं हमें कोई प्रॉब्लम नहीं होती, मगर कई कहते हैं रात हमने आज मीठा ज़्यादा लिया, या बच्चे कहते हैं हमने बाहर से फास्ट फूड ज़्यादा खा लिया, चीज़ स्पाइसेस और उसके अंदर हमने चीज़ वगैरह पिज्ज़ाज वगैरह लिए, उससे उनके निकलते हैं, तो ये बहुत कॉमन है। और एक और सबसे इम्पॉर्टेंट इसमें बताना चाहूँगा कि दैट इज़ स्ट्रेस। आप कभी नोट कीजिएगा जिन बच्चों के एग्ज़ाम्स करीब हों, और ये नेचुरली इस उम्र में ही आता है कि जब जब उनके एग्ज़ाम्स आएंगे तो वो जो स्ट्रेस लेते हैं एग्ज़ाम, हालांकि कोई खाने पीने किसी चीज़ को था, उनके चेहरे पे सारी एक्ने आ जाती है। चलें जी, वैसे डॉक्टर साहब ये मैं आपके यहीं से भी दोबारा भी हम शुरू करूंगी, लेकिन डॉक्टर अर्मिला के पास जाती हूँ, क्योंकि स्ट्रेस वैसे आपने बात की है, तो जो लोग स्ट्रेस लेते हैं वो स्ट्रेस ना लें, क्योंकि उसकी वजह से भी आपके ना चेहरे पर इस तरह के कील मुहासे जब वो नुमाया होते हैं। डॉक्टर अर्मिला, कुछ लोग होते हैं कि रंग गोरा करने के लिए क्रीम्स का इस्तेमाल करते हैं, तो वो क्रीम्स जो होती हैं किस कदर उनकी स्किन के लिए नुकसानदेह होती हैं? जी बिल्कुल, आपने सही कहा इकरा, जो यंग बच्चियां हैं, स्पेशली जो स्कूल कॉलेज जाने वाली बच्चियां हैं, इसके अलावा जो ख़वातीन भी हैं, थोड़ा बहुत अगर चेहरे पे दाने निकल आएँ या कील मुहासे हों या दाग धब्बे हों या फिर थोड़ा बहुत मिलाज़मा हो जाए, पिगमेंटेशन हो जाए, तो वो फ़ौरन मिक्स क्रीम्स का इस्तेमाल करना शुरू कर देती हैं। स्पेशली ओवर द काउंटर बड़े आसानी से अवेलेबल हैं दवाइयाँ, मिक्स क्रीम्स फ्रेंड्स के कहने पर यूज़ करती हैं, तो इसमें मेन इशू ये है कि वो स्टेरॉयड यूज़ कर रही होती हैं। जब आप एक्नी वाली स्किन के ऊपर कुछ दिन के लिए स्टेरॉइड लगाएंगे तो वो एकदम से आपको मैजिकल रिजल्ट देगा, एक्नी आपकी गायब हो जाएगी, दाग धब्बे आपके कम हो जाएंगे, लेकिन लॉन्ग टर्म जब आप उसको यूज करेंगे, आप उसको बार बार रिपीटेडली लगाएंगे, तो क्या होगा कि वो बीमारी बजाय खत्म होने के वो बीमारी आपकी एग्रवेट होके आएगी, क्योंकि वहां पर इंफ्लेमेटरी प्रोसेस को आपने सप्रेस कर दिया बाई यूजिंग दीज स्टेरॉइड। जैसा डॉक्टर साहब ने कहा कि ये ऐसी बीमारी है जो कि एज रिलेटेड बीमारी है, और इसकी जड़ का हमें पता है, जब हमें एक बीमारी की जड़ का पता है तो हम उसको बहुत आसानी से ट्रीट कर सकते हैं। अगर हम एजुकेट करें प्रॉपर तरीके से अपने यंग बच्चों को, यूनिवर्सिटी गोइंग लड़कियों को, ख्वातीन को, तो वो इसके ऊपर ये जो मिक्स क्रीम्स मिल रही हैं, ये जो घरेलू टोटके इस्तेमाल करें या उसको एक्सट्रैक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं और उसके नतीजे में और एग्रवेट हो रही है बीमारी, उससे बचा जा सकता है। और हमारे पास जब लोग आते हैं तो बहुत ख़राब स्किन कंडीशन के साथ आते हैं, ना सिर्फ वो स्टीरॉयड इंड्यूस्ड एक्नी हो जाती है बल्कि उसके ऊपर बहुत से दाग धब्बे गढ़े बने हुए होते हैं, पस बहुत ज़्यादा डीप चली गई होती है और वो नोड्यूल्स की सूरत इख्तियार कर चुकी होती है एक्नी। तो अगर इसको हम अर्ली स्टेज के ऊपर बच्चों को हम एजुकेट करें कि बाय यूजिंग अ सिंपल स्क्रबिंग एजेंट, बाय यूजिंग सिंपल थिंग्स, जिस तरह से भी डॉक्टर साहब ने भी कहा कि टॉपिकल्स के साथ भी आप इसको ट्रीट कर सकते हैं, लेकिन वो प्रॉपर दवाई होनी चाहिए, स्टेरॉइड्स का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। डॉक्टर अर्मिला, वैसे हार्मोनल चेंजिंग्स के ऊपर भी बात करेंगे, लेकिन एक कॉलर हमारे साथ मौजूद है, ताहिरा। अस्सलाम वालेकुम ताहिरा। वालेकुम अस्सलाम जी, क्या जानना चाहती हैं? जी मैं ये जानना चाहती हूँ, ये फेस पे जो पिंपल्स होते हैं और ये इनकी जड़ का तो डॉक्टर साहब ने बताया है, लेकिन आप मुझे दोबारा इस बार में थोड़ी गाइड कर दें कि मैं, क्योंकि खुद एक ब्यूटिशियन हूँ और मेरे पास बहुत से कस्टमर ऐसे आते हैं के जिनका नाम है ट्रीट करना मुश्किल हो जाता है उनके फेस को, तो ठीक हो गया। चलें जी, अभी बता दें डॉक्टर साहब, एक और कॉलर मौजूद है, जाहिद। अस्सलाम वालेकुम जाहिद। नेक्स्ट हमारे पास कॉलर है काशिफ। अस्सलाम वालेकुम काशिफ। वालेकुम अस्सलाम। मैम पहले तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि आपका प्रोग्राम माशाल्लाह बहुत अच्छा है। थैंक यू। डॉक्टर साहब से मैं ये कहना चाहता हूँ, आपकी माशाल्लाह पर्सनैलिटी बहुत अच्छी है, लेकिन काशिफ आपकी आवाज़ की समझ नहीं आई, आपने क्या कहा है दोबारा से कहिएगा। कॉल हमारी ड्रॉप हो गई है। वैसे डॉक्टर साहब आपकी पर्सनैलिटी उन्होंने तारीफ की, उसके बाद उनकी कॉल ड्रॉप हो गई लेकिन एक हमारे साथ कॉलर थी ताहिरा, वो कही थी कि फिजिशियन भी है उनके पास, उनके कोई कस्टमर्स भी आते हैं, तो वो किस तरह उनको डील करें। बहुत एक इंपॉर्टेंट चीज़ बताने लगा हूँ कि अब ये इसी बीमारी के बारे में जैसे पिम्पल्स का वो कह रही है, तो हमने अभी वही हम डिस्कस कर रहे थे कि पहली स्टेज पर अगर आप इसको रोक लें तो उसका एक बहुत अच्छी चीज़ बताने लगा, बहुत कॉमन है ये जो आपके वाइट हेड्स और ब्लैक हेड्स, क्योंकि इधर से ही होना है, क्योंकि
क्योंकि कोई प्रॉपर दवाई नहीं है कि जो इसको ऊपर से बिल्कुल रंदा फेर के उतार दे। तो अब इसमें आया हाइड्राफेशियल। हाइड्राफेशियल वो चीज़ है, ये वो चीज़ है जो बड़ी एक नई तो नहीं मैं कहूँगा, बहुत अच्छा एक इस चीज़ में आई है, जिसके 3-4 स्टेप्स हैं हाइड्राफेशियल के। जी हाँ, वो क्या करते हैं, ये वो मशीन है, एक बड़ी अच्छी स्पेशल मशीन है, बाहर से आती है, कि जिसके साथ आपके केमिकल्स होते हैं उस मशीन के अंदर, और साथ में एक वहाँ पर एक सक्शन मशीन चल रही होती है, साथ साथ केमिकल डिलीवर करते हैं और पूरे पेशेंट के फेस के ऊपर वो फेरी जाती है, जिससे उसी वक्त सारे ब्लैक और वाइट हेड्स आउट हो जाते हैं। उसके 4 स्टेप्स होते हैं। पहला होता है, हम उसमें ग्लाइकोलिक एसिड, हल्का सा ग्लाइकोलिक एसिड लगाते हैं ताकि एक पीलिंग इफेक्ट उसमें आए, जो डीप सीटेड हैं वो सारे स्क्रेप ऑफ हों। सेकेंड स्टेप होता है क्लिनजिंग, डीप क्लिनजिंग होती है उसके साथ। थर्ड स्टेप होता है उस पर क्रैटोलिटिक सेल्सिक एसिड डाला होता है, वो ऊपर से एक समझे सॉर्ट ऑफ रंदा फेरता है उसके ऊपर और उनको सब ब्लैक हेड्स वाइट हेड्स को आउट करता है। फाइनल स्टेज उसके अंदर होती है जिसमें अपना आप हाइड्रेट करते हैं, हाइलुरोनिक एसिड होता है। तो ये सब सक्शन मशीन के साथ साथ आप करते हैं और उसी वक्त पेशेंट के आप कह लें मैक्सिमम जितने ब्लैक और वाइट हेड्स हैं ये मैक्सिमम सारे आउट हो जाते हैं। और यही एक रीज़न था जिसको हम चाह रहे थे कि हम रोकें इस स्टेप के ऊपर। तो मैनुअली दिस इज़ द बेस्ट प्रोसीजर, मगर शुड बी डन बाय डॉक्टर। ये बिल्कुल किसी और दूसरों को नहीं, आपने स्किन टाइप देखनी है, आपने उसकी पावर को, एनर्जीज को अकॉर्डिंगली, केमिकल्स को देखने हैं, मैंने कितने लगाने हैं, इरिटेशन ना हो जाए स्किन पे, लाल ना हो जाए बहुत ज़्यादा, आपने कितना सक्शन का पावर रखनी है, तो इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है। मगर दिस इज़ द मोस्ट इंपॉर्टेंट कि पहले स्टेप पर रोकें, पहले स्टेप पर ही हमें उसको रोक लेना चाहिए। ताहिरा को उनका जवाब मिल गया होगा। तो वैसे मैं डॉक्टर अर्मिला आपसे जाना चाहती, हार्मोनल चेंजिंग्स जो है वो भी इफेक्ट करती हैं, उसकी वजह से भी स्किन पे इसी तरह के पिंपल्स और एक्ने वगैरह आ जाते हैं? बिल्कुल आपने सही कहा इकरा, बेसिकली जो एक्नी डिजीज़ है या ब्लैक हेड्स और वाइट हेड्स बनने का रीज़न है, उसकी अगर जब आप पैथोलॉजी में जाते हैं तो उसकी बेसिक कॉज में हार्मोन्स टॉप पे आते हैं। बिकॉज जब भी आपके बॉडी के अंदर हार्मोन्स एंड्रोजेंस हार्मोन्स जब आप प्यूबर्टी पे पहुंचते हैं, टीन एज में पहुंचते हैं, तो ज़्यादा होते हैं, उसकी वजह से ही आपकी ये जो सारी डॉक्टर साहब ने बताया था कि ऑयल ग्लैंड्स एक्टिव हो जाती हैं और फिर वो ब्लॉक करती हैं आपकी सेबेशियस डक्ट्स को, तो वो सारी चीज़ इट इज़ हार्मोन रिलेटेड, वो हार्मोन्स की वजह से एग्रवेट होती है। इसी तरह कुछ खवातीन ने देखा होगा कि जो पॉलीसिस्टिक ओवरीज का डिजीज़ होता है जिन खवातीन में, उनके अंदर भी एक्नी बहुत कॉमनली देखने में आई है, बल्कि उनको एक्नी थोड़ी सी नॉर्मल लोगों से ज़्यादा सवेयर एक्नी होती है। उसका रीज़न भी ये हार्मोन चेंजेस ही हैं। इसके अलावा कुछ लोगों को प्रेगनेंसी के टाइम पर भी ड्यू टू हार्मोन चेंजेस एक्नी होती है। कई दफ़ा आपने न्यू बॉर्न बेबीज़ के अंदर देखा होगा कि उनको न्यूनेटल एक्नी होती है, छोटे बच्चे बिल्कुल न्यू बॉर्न बेबी के चेहरे के ऊपर एक्नी होती है, एंड दैट इज़ ऑल्सो बिकॉज ऑफ द मेटर्नल हार्मोन्स। सो एक्नी हैज़ अ वेरी मेजर, मतलब एक उसकी रूट कॉज के अंदर हार्मोन्स आते हैं। जिस तरह से भी डॉक्टर साहब ने बताया कि फर्स्ट स्टेज के ऊपर इसको रोकना चाहिए, सैलॉन्स के ऊपर सबसे पहले लड़कियां जाती हैं, बच्चियां जाती हैं एक्नी के साथ, और मेरे ख्याल में डॉक्टर से भी पहले सैलॉन्स के ऊपर ये चीज़ एड्रेस होती है कि हमें ब्लैक हेड्स हैं जी, हम एक्सट्रैक्ट करवाने आए हैं या सफाई कराने आए हैं अपनी स्किन की। तो सबसे इंपॉर्टेंट जो फर्स्ट लाइन डिफेंस है वो ये है कि जो सैलॉन्स और पार्लर्स के ऊपर लोग काम कर रहे हैं वो देखें कि अगर थोड़ा सा भी एक्नी या ब्लैक हेड या वाइट हेड थोड़ा एग्रवेटेड है और ये एक दफ़ा फेशियल सिंपल जो फेशियल्स होते हैं उससे ठीक नहीं हो रहा, तो मेरे ख्याल में उनके ऊपर भी एक मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी आती है कि वो उनको उधर ही गाइडलाइंस दें कि यू नीड टू गो टू अ डॉक्टर। अभी जिस तरह से डॉक्टर साहब ने हाइड्राफेशियल का जिक्र किया, इट्स वन ऑफ द वेरी रेवोल्यूशनरी ट्रीटमेंट्स इन द ट्रीटमेंट ऑफ एक्नी, बिकॉज ये आपको मैनुअली सारे वाइट हेड्स ब्लैक हेड्स को रिमूव करता है, एक्सफोलिएशन देता है, बहुत अच्छा कंट्रोल देता है, और स्पेशली वो लोग जो ओरल मेडिसिन नहीं खा सकते या टॉपिकल्स नहीं यूज कर सकते उनके अंदर तो एक्सेलेंट रिजल्ट्स हैं और एक्सेलेंट ऑप्शन है हमारे लिए। अभी हम लोगों ने जो इनके फेस के ऊपर अप्लाई की हुई है एक चीज, ये भी एक पीलिंग एजेंट है, बट क्योंकि पीलिंग पाकिस्तानी स्किन के ऊपर करना इज अ लिटिल डेंजरस, इट्स अ लिटिल प्रॉब्लमैटिक, बिकॉज अगर आप ज्यादा पीलिंग कर दें या आप केयर ना करें, धूप में निकल जाए तो डाउन टाइम उसका होता है और आपने केयर करनी होती है, और वो थोड़ी सी इन्फ्लेमेशन भी देती है पीलिंग जो एजेंट्स होते हैं, जिस तरह से थोड़े से स्ट्रॉन्गर एजेंट्स हैं सैलिसिलिक एसिड एंड ग्लाइकोलिक। तो ये जो इस वक्त हमने मास्क अप्लाई किया है, दिस इज अ पीलिंग मास्क, बट दिस इज अ वेरी कंट्रोल्ड पीलिंग मास्क जिसके अंदर बहुत कम क्वांटिटी में पीलिंग एजेंट्स हैं, इट्स वेरी सेफ, एक्टिवेटेड चारकोल के साथ है, और ये जिस तरह आपने देखा इसका सिंपल एप्लीकेशन है, और अभी हम इसको थोड़ी देर में रिमूव कर लेंगे और इसके साथ कोई ज्यादा रेडनेस या बहुत ज्यादा एग्रेसिव पीलिंग भी नहीं होती है। सो दिस इज ऑल्सो समथिंग दैट वी हैव स्टार्टेड टू ऑफर टू आवर पेशेंट्स।
चलिए डॉक्टर अर्मिला, इसका रिजल्ट अब हम देखेंगे जब आप पीलिंग मास्क उतारेंगी तब। कॉलर हमारे साथ मौजूद है साबिर। अस्सलाम वालेकुम साबिर। वालेकुम सलाम मैम, मेरा क्वेश्चन डॉक्टर साहब से है कि मेरी स्किन पे पिंपल्स निकल आते हैं और मुझे पता है कि ये चिकनाई की वजह से होता है, लेकिन जब मैं रोकता तो ये खत्म हो जाता है लेकिन पीछे निशान छोड़ जाते हैं, इसकी कोई वजह बताते हैं, कोई क्रीम से बताते हैं जिससे ये खत्म हो जाए? ठीक है, अब भी आपको बताते हैं। एक और कॉलर मौजूद है कलसुम। अस्सलाम वालेकुम कलसुम। जी वालेकुम सलाम, कैसी हैं आप? अल्लाह का शुक्र ठीक। आप क्या जानना चाहती हैं? जी मैं डॉक्टर साहब से ये जानना चाहती थी कि मेरे चेहरे पे बाल भी हैं और छाइयां हैं, वो खत्म नहीं होती, जब तो कोई क्रीम इस्तेमाल करती हूँ तो गायब हो जाती हैं और जब छोड़ती हूँ तो दोबारा से आ जाती हैं और चेहरे पे बाल भी पोते हैं, तो ये जानना चाहती थी कि इसके लिए मुझे क्या यूज करना चाहिए। चले जी अभी आपको बता देते हैं। डॉक्टर अर्मिला मैं आपसे जानना चाहती हूँ, साबिर कह रहे थे कि उनके फेस पर निशान रह जाते हैं कि वहाँ से जो है निकलते हैं लेकिन निशान जो है वो नहीं जाते हैं, तो उसका कोई उनको ट्रीटमेंट बता दीजिएगा। देखिए सबसे पहले तो ये है कि जो कील मुहासे निकलते हैं ना उसको छीलना बिल्कुल भी नहीं है। ज़्यादातर जो लड़के होते हैं ख़ास तौर पे स्पेशली उनको आदत होती है कि एक आधा भी अगर कोई कील या मुहासा है उसको वो फ़ौरन नोचने की कोशिश करते कि इसको हम वी जस्ट गिव ऑन टू गेट रिड ऑफ दैट, और उसके ऊपर वो ज़्यादा कोई फेस वॉश वगैरह अप्लाई करना पसंद नहीं करते, उनको लगता है शायद हम ये कॉस्मेटिक्स किस्म की चीज़ें कर रहे हैं या दवाई लगाना भी पसंद नहीं करते। तो इस तरह की जो एक्नी होती है ये भी एक ख़ास कैटेगरी है एक्नी की, जिसको हम लोगों की मेडिकल की जबान में एक्नी एक्सकोरी कहा जाता है, मतलब वो एक्सकोरिएट कर रहे हैं बार बार छील रहे हैं, तो छोटी सी एक आधा पिंपल जो है वो बड़ा होता जाता है, जख्म बनता जाता है, गहरा होता जाता है, और इस तरह के लोगों को हम अवॉइड करते हैं कि हम बहुत ज़्यादा ट्रीटमेंट टॉपिकल ना दें, मतलब लगाने की चीज़ें ना दें। हम ऐसे लोगों को कोशिश करते हैं कि या तो क्लिनिक पर बुला के ट्रीट करें, जिस तरह से हाइड्राफेशियल हो गया या कोई और पीलिंग एजेंट्स हम उनको देते हैं ताकि उनकी स्किन में से वो सफाई का जो एक एलिमेंट है वो होता रहे, और साथ में हम उनको खाने की दवाई देते। जब कील मुहासे साफ हो गए, उसके गड़े रह गए या निशान रह गए, तो डॉक्टर मतलब हमारे व्यूवर्स को दिखाइएगा जो आपने ट्रीटमेंट किया उसका रिजल्ट क्या है, कील मुहासे क्या ब्लैक हेड्स व्हाइट हेड निकले जी? देखिए जी अभी आप इनका फेस के ऊपर फोकस कर दें, हम लोगों ने इसको तकरीबन ऑलमोस्ट 15 टू 20 मिनट्स तक हम लोगों ने अप्लाई किए रखा था जो मास्क था, आप देख रहे हैं कि इसके ऊपर कोई रेडनेस नहीं है, हमने सिर्फ इसको सिंपल सेलाइन के साथ उसके बाद क्लीन अप किया है और सिर्फ हल्का सा न्यूट्रलाइज किया है और हाइलुरोनिक एसिड के फ्यू ड्रॉप्स अप्लाई कर दिए। उसके बाद आप देख सकते हैं कि इनके चेहरे के ऊपर जिस तरह नॉर्मली जब पील ऑफ पीलिंग एजेंट्स लगाए जाते हैं तो वो बहुत ज़्यादा रेडनेस देते हैं, बहुत ज़्यादा एक उसके बाद थोड़ी सी इन्फ्लेम्ड लुक आ रही होती है चेहरे की, लेकिन इस वक्त राइट आफ्टर द ट्रीटमेंट आप देख सकते हैं कि देर आर नो साइंस ऑफ इन्फ्लेमेशन एज सच, कोई बहुत ज़्यादा रेडनेस नहीं आई हुई, स्किन के ऊपर से तमाम जो डर्टी लेयर थी एक स्किन की वो उतर चुकी हुई है। अगर आप इनके नोज के ऊपर भी फोकस करें, हल्का सा मेलाजमा भी है, ऑफ कोर्स वो ऊपर से जो सुपरफिशियल स्किन पील ऑफ होती है तो थोड़ा सा मेलाजमा में भी इम्प्रूवमेंट आएगा और स्किन के अंदर एक नाइस हमें स्किन वैसे नजर आ भी रही है, बड़ी फ्रेश और बड़ी क्लियर नजर आ रही है, तो वैसे ये बड़ा अच्छा मास्क था आपने जो चारकोल का मास्क लगाया इनको, तो यकीनन हमारे व्यूवर्स भी देख रहे होंगे उनको भी बड़ा अच्छा लग रहा होगा। डॉक्टर साहब आपकी तरफ आना चाहूंगी, कुलसुम थी उन्होंने कहा कि उनके फेस पर बहुत ज्यादा बाल हैं और छाई हैं, तो उसका भी कोई ट्रीटमेंट बताएं उन्हें? बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ बताना कि बाल जब चेहरे पे आ जाएं और अगर काले मोटे बाल हों तो इसका सिर्फ एक इलाज है, दैट इज लेजर। बस अगर कहें ना मैं हमेशा बताता हूँ कि लेजर दुनिया में कोई काम करता है किसी चीज पे, दैट इज द हेयर। वो कहते हैं क्रीम यूज करते हैं उससे वो खत्म हो जाते हैं लेकिन फिर आ जाते हैं, बाल कभी खत्म नहीं होता, लेजर से भी नहीं होता, सब झूठ बोलते हैं कि जी आप 8-10 सेटिंग लेजर की कराएं खत्म, कभी नहीं, बाल हल्के हो जाएंगे, लाइट सॉफ्ट हो जाएंगे और काले गाढ़े मोटे बालों पर लेजर होता है। प्लीज मैं अपने हर प्रोग्राम में कहता हूँ रुएं पे लेजर नहीं करना, नहीं रुएं पे नहीं करना, काले मोटे बाल जो होते हैं ये सब बेहतर हो जाएंगे, लाइट हो जाएंगे, सॉफ्ट सटल हो जाएंगे, इंप्रूव हो जाएंगे, तो इसलिए लेजर इज द ओनली प्रोसीजर जो इसमें किया जाता है। 10-12 सेटिंग जरूर लगती हैं, बाल रहते हैं, कम हो जाएंगे, रिडक्शन हो जाती है। फिर उन्होंने कहा मेरे चेहरे पर मलाजमा पिगमेंटेशन छा
अच्छाइयाँ हैं। बिल्कुल, मेलेज्मा और कोलेज्मा एक ही चीज़ का ही जाती है। प्रेगनेंसीज, डिलीवरीज के बाद खून की कमी हो जाए बॉडी में, बहुत रीजंस होते हैं ये जिस अच्छाइयों की हम बात करें। बिल्कुल, ये बहुत ही ज़रूरी बताना है कि एक दफ़ा अगर मेलेज्मा, पिगमेंटेशन, छाई पड़ जाए, ये कभी नहीं ख़त्म होती, याद रखें। इसको हम कंट्रोल कर सकते हैं, मेंटेन कर सकते हैं। लफज है मेंटेन का, कोई लेज़र नहीं बना हुआ इसके लिए। डिफरेंट डिफरेंट ये पीको लेजर वगैरह हैं, मगर एक कतई काम करके दोबारा वापस मेलेज्मा आता है। इससे क्रीम्स भी, मैं कहूँ कोई ऐसा इलाज नहीं है कि हम मरीज को कहें कि 6 महीने के बाद आपके पिगमेंट ख़त्म हो जाएगा, गलत, झूठ है सारा कुछ। आप उसको मेंटेन करते हैं, इम्प्रूव कर लेते हैं, मेलेज्मा कम हो जाएगा, लाइट हो जाएगा, फिर आपको क्रीम्स के साथ मेंटेन करना है। समझ लें, सारी जिंदगी कुछ ना कुछ आपको लगाना है उसकी मेंटेनेंस के लिए, और धूप से बचाना बहुत जरूरी होता है इसमें, वरना धूप इसको एग्रीवेट करती है। ठीक हो गया डॉक्टर अर्मिला, बड़े मुस्कुरा रही हैं। डॉक्टर अर्मिला, आप कुछ कहना चाह रही हैं, कोई मैसेज देना चाह रही हैं लास्टली? मैं सिर्फ ये कहना चाह रही हूँ कि देखिए, जब एक दफ़ा स्किन ख़राब हो जाती है तो हमें डेफिनेटली उसकी हिफाजत भी करनी पड़ती है और उसको मेंटेन भी करना पड़ता है, उस पर बहुत मेहनत भी करनी पड़ती है। लेकिन मैं डेफिनेटली ख़वातीन को ये ज़रूर मैसेज दूंगी कि डोंट लूज़ होप। अगर आपकी स्किन के ऊपर कोई प्रॉब्लम आ गया है तो हम लोग इसीलिए बैठे हुए हैं और दुनिया में इतनी टेक्नोलॉजी इसीलिए आ रही है, इतनी एडवांसमेंट्स, कि हम आपकी हेल्प कर सकें। ऑफकोर्स ये ट्रीटमेंट्स आपको रिपीटेडली करवाने पड़ेंगे, लेकिन इन ट्रीटमेंट्स के साथ बहुत अच्छे, बहुत प्रॉमिसिंग रिजल्ट्स आते हैं, सारे लोग बहुत हैप्पी होके जाते हैं। लेकिन प्रोवाइडेड दे हैव टू टेक केयर ऑफ देयर स्किन। वंस द स्किन इज डैमेज्ड, इट इज डैमेज्ड, यस वी ऑल एग्री टू दिस, लेकिन आपने उसका ख्याल रखना है। एंड मैं हमेशा अपने प्रोग्राम में कहती हूँ कि स्किन इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑर्गन और मोस्ट प्रेशियस ऑर्गन ऑफ योर बॉडी, क्योंकि इसको आपने सारी जिंदगी अल्लाह ने एक दफा दे दिया, इसमें कोई बार बार अगर आपको डैमेज हो गया तो उसने कोई रीजनरेट नहीं कर जाना, आपने उसको ठीक करना है, आपने उसको मैनेज करना है और अच्छे जो है अपनी स्किन का ख्याल रखना। डॉक्टर अर्मिला, बहुत शुक्रिया आपका। डॉक्टर अली काज़मी, 20 सेकंड्स हैं, मैसेज दे दें। मैसेज मेरा पेशेंट्स के लिए नहीं है, डॉक्टर्स के लिए। बिल्कुल, डॉक्टर्स के लिए। प्लीज प्लीज बी ऑनेस्ट विद योर प्रोफेशन। आप इसको बिजनेस बनाएं, इसको प्रोफेशन बन के, हमें पता है कि मरीज की चीज जानी है, बीमारी के नहीं जानी सारी जिंदगी। तुम ऑनेस्ट होके बताओ कि यस आपकी ये चीज इतनी होगी, इतने परसेंटेज ठीक होगी, 20-30-40। डोंट वेट, ग्रीडी ना हुए और ऑनेस्ट होके मरीज के साथ चलें ताकि अल्लाह ताला भी खुश हो आपसे। बिल्कुल, लालच नहीं करनी चाहिए, मरीज के साथ जो है ना बड़े अच्छे तरीके से चलना है हमें। हमें यहाँ पे छोटा सा ब्रेक लेना, और ब्रेक के बाद आएंगे तो एक अहम मौजू जिस पर हम बात करेंगे। कहीं मत जाइएगा, देखते रहिए सुबह सवेरे पाकिस्तान। हमारे माशरे में मौजूद छोटे कद के बड़े लोग किन किन मसाइल और मुसीबतों से गुजरते हैं, कैसे हमारा माशरा उनका मजाक बनाता है और तमस्खर उड़ाता है, उनको बाकी लोगों की तरह बराबर के हकूक़ क्यों नहीं दिए जाते, कद छोटा होने के सिवा उनमें कोई भी कमी नहीं होती हालांकि, लेकिन हमारा माशरा उन्हें अजीब क्यों समझता है, इस पर हम सारे तफसील से बात करेंगे। और अपने गेस्ट से आपका इंट्रोडक्शन करवाती चलूँ तो उस्मान मौजूद है हमारे साथ स्टूडियो में और साइमा सालेहा भी मौजूद हैं, बहुत शुक्रिया आप दोनों का। और इनके साथ साथ माहिर नफ्सियात डॉक्टर समरीन मसूद हमें ज्वाइन कर चुके हैं लाहौर स्टूडियो में, बहुत शुक्रिया डॉक्टर समरीन आपका भी। तो उस्मान, पहले तो गुफ्तगू का आगाज़ मैं आपसे करूँगी कि आप करते क्या हैं और आपकी जो साइमा से शादी है वो किस तरह से हुई, क्या लव मैरिज है अरेंज? नहीं, मैं ना, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैं ना जॉब करता था ना मोटरसाइकिल की कंपनी में, हाँ, तो फिर ना रास्ते में इनके ना अंकल ने मुझे देख लिया, तो फिर उन्होंने मुझे पूछा आपकी शादी हुई है बेटा? मैंने कहा नहीं, अब मेरी शादी नहीं हुई। हाँ, उन्होंने कहा करानी है? मैंने कहा हाँ जी करनी है शादी। तो फिर उन्होंने इनके घर वालों से बात की, इनके पेरेंट्स से, तो फिर उन्होंने कहा हाँ जी ठीक है। तो फिर उन्होंने मेरी तस्वीर ले ली और मेरे डेटा ले लिया, तो फिर वो इस तरह इनके घर वालों से बात की, तो फिर उन्होंने हमारे घर वालों से बात की, फिर एक दूसरे से कॉन्टैक्ट किया, तो फिर इस तरह हमारी शादी हो अरेंज। हाँ जी, ठीक है। तो आप करते हैं उस्मान? हाँ जी, मैं ना अपने मोटरसाइकिल कंपनी में हूँ। हाँ जी,
वहाँ काम करते हैं। ठीक, तो साइमा आपको उस्मान से मिलकर कैसा लगा और आप क्या करती हैं? जी मैं भी जॉब करती हूँ, गवर्नमेंट एम्प्लॉई स्पेशल एजुकेशन के हेड ऑफिस में होती हूँ। और उस्मान से माशाल्लाह शादी हुई, मेरे पेरेंट्स ने इनको पसंद किया मेरे लिए, और पेरेंट्स कभी गलत फैसला नहीं करते। ठीक, और अल्लाह का शुक्र है आज हम दोनों अपनी अज़वाजी ज़िंदगी में बहुत खुश हैं, और एक दूसरे के साथ कभी हमारा झगड़ा नहीं हुआ, लड़ाई नहीं हुई। जबरदस्त, और अल्लाह का शुक्र है हम बहुत हैप्पी लाइफ गुजार रहे हैं। जी हम तो दुआ करते हैं आप आगे भी अपनी जो है लाइफ वो हैप्पी गुजारें। लेकिन मुश्किलात क्या पेश आई? मुश्किलात बस ये सोसाइटी में जो थोड़ी सी हैं प्रॉब्लम्स के, जो हमें अवेयरनेस होनी चाहिए इस सिलसिले में कि जो मजाक उड़ाते हैं अपने भी पराए भी सारे मिलके, यानी कि इन बच्चों को वो समझते हैं ये दूसरों से भी ज़्यादा करें, वो इनसे दूसरों से ज़्यादा तवक्का रखते हैं कि मसलन के, हालांकि ऐसा नहीं है कि ये बच्चे अपने अपना हर चीज़ कर सकते हैं, हर तरह के पढ़ाई में भी ये दूसरों से ज़्यादा बेहतर है, ज़हीन है हर तरीके से काम। अब मैं माशाल्लाह खाना हर चीज, कपड़े सिलाई करना, खाना, घर के काम सारे, और ऑफिस की भी जिम्मेदारी, और मेरा घर से ऑफिस भी बहुत दूर है, जितना मैं ट्रैवल रोज का 70 किलोमीटर मेरा है, यानी कि मैं फैजपुर इंटरचेंज से लेके बरकत मार्केट तक लोकल ट्रैवल करके जाती हूँ 3-4 कन्वेयर बदल के, तो उसके बाद जो सुबह खाना बना के इनके लिए फिर जाती हूँ, तो यानी कि अपने घर को भी संभाला। हम किसी भी तरीके से मेरे बताने का मतलब ये है कि इन बच्चों को इस तरह नहीं समझना चाहिए, ये हर तरीके से अपनी जिम्मेदारियां निभा सकते हैं, और सोसाइटी जिस तरह से आम इंसान है उसी तरह है, बिल्कुल सिर्फ एक हाइट का इशू होता है, सिर्फ हाइट का इशू होता है, और कोई प्रॉब्लम नहीं, और कोई प्रॉब्लम नहीं, बहुत ज्यादा होते हैं। और समझ लें ये स्कूल वाले जो हैं, स्कूल में जब बच्चा दाखिल होता है 5 से आगे ये बच्चे नहीं जाते, जिस वजह से आपने देखा होगा होटलों में ये काम कर रहे हैं। थी कि जो स्कूल में आप लोगों को क्या क्या इशू होते हैं, क्या मुश्किल आती है? मेरे साथ इशू हुआ, मैं अपने खुद मुतासर फ्री को, मैं 5 तक स्कूल पढ़ी हूँ, उसके बाद मैं स्कूल नहीं गई, बाकी सारी एजुकेशन मैंने घर में क्यों नहीं गई, वजह क्या है? बस मजाक उड़ाया, 5 तक तो बच्चियां सारी मेरे जैसी थी, इतनी आई थी एकदम, उसके बाद ग्रोथ होती गई उनकी, एकदम से बढ़ गई, उन्होंने मजाक उड़ाना शुरू कर दिया, मुख्तलिफ किस्म के नामों से पुकारना शुरू कर दिया, तो मैंने अपने पापा का नहीं, मैंने नहीं जाना स्कूल, मैं घर में पढ़ूंगी। आज अल्लाह का शुक्र है तलीम भी कम्प्लीट है, पढ़ाई भी, और अब गवर्नमेंट मुलाजम हूँ माशाल्लाह स्पेशल एजुकेशन में, और अलहमदिल्ला अच्छी लाइफ बिता रही हूँ। लेकिन मैं चाहती हूँ कि इससे इन बच्चों की अवेयरनेस हो, बिल्कुल लोगों को, हाँ जी, और मैंने ऑर्गेनाइजेशन बनाई है, हाँ जी, ऑर्गेनाइजेशन से मुतालिक पूछेंगे। लेकिन आपके हस्बैंड से हम बात करना चाह रहे हैं कि वो क्या करते हैं, उन्होंने पढ़ाई के दौरान उनको भी मुश्किलात ऐसी ही पेश आई थी? हाँ जी ऐसे ही आए थे, तो फिर क्या करते, फिर भी हाँ जी मैंने पढ़ाई जारी रखी और एफ ए किया था, तो फिर लोगों लोग तो बातें करते ही रहते हैं छोटे काद को, तो फिर फिर ऐसे ही ठीक हो गया। अभी साइमा वैसे आप बताएं कि आपने कहा कि मैं 5 के बाद आप घर में पढ़ी है, तो घर में आपने कहाँ तक फिर तालीम हासिल की? जबरदस्त ग्रेजुएशन आपने किया, माशाल्लाह माशाल्लाह, फिर तो आप गवर्नमेंट जॉब भी कर रही हैं माशाल्लाह। और मैं यही गवर्नमेंट को भी ये थोड़ा सा अपील करना चाहूंगी अपने वजीर आजम साहब को, गवर्नर साहब ने मेरे साथ प्रोमिस किया था, तो आज मैं लाइव आपके चैनल का बड़ा शुक्रिया अदा कर रही हूँ कि मेरी उन तक आवाज़ पहुँचे, कि उन्होंने मेरे साथ प्रॉमिस किया था कि बेटा आप ये काम बहुत अच्छा करिए, मुलाकात की बकायदा मुझे अपने हाउस में बुला के, और कहते हैं बेटा मैं अपनी मिसेज से, वो भी सोशल वर्क बहुत करती हैं, और आप माशाल्लाह इन बच्चों की प्रिंसेस हो, और आप इनके पीछे जो काम कर रही हो ना, इनके लिए आपने सोचा ये बड़ी बात है, मैं पूरी दुनिया पे रहा हूँ, यानी कि मैंने आप जैसी क्यूट बच्ची नहीं देखी, यानी इस तरह मुझे आपकी शेयर किया। उन्होंने बिल्कुल सही कहा, बच्चों की प्रिंसेस ही है, बिल्कुल उन्होंने कहा आप इन बच्चों की प्रिंसेस हैं और हम आपके साथ हैं, और उन्होंने बिल्कुल ठीक कहा वैसे। और मैं यही चाहती हूँ कि वजीर आजम साहब से मुलाकात को मैं अपने वफद को लेके जाऊँ उनके साथ, तो उनकी भी इज्जत में इजाफा होगा, हमारी भी, इसमें मैं उनसे प्रॉमिस करती हूँ कि उनकी इज्जत में कोई कमी नहीं आएगी, बिल्कुल ऐसे ही। जिस तरह से उन्होंने कहा कि उन्होंने कहा तारीफ की है, उनको कहा प्रिंसेस है बड़ी प्यारी है, आप भी इस तरह तारीफ करते हैं साइमा? हाँ जी मैं भी करता रहता हूँ।
रोज करते हैं जबरदस्त माशाल्लाह। अच्छा सलमा, वैसे एक क्योंकि लोग जब मजाक उड़ाते हैं और मतलब नाम मुख्तलिफ नामों से पुकारते हैं तो बड़ा अफसोस होता है, तो आप लोगों की कैसी फीलिंग्स होती हैं? पहले तो मुझे बहुत ज्यादा मैं मायूस भी होती थी कहती, लेकिन मेरे पापा ने मुझे जीना सिखाया। पापा कहते बेटा नहीं, लोगों का काम है। पापा ने एक मिसाल दी, पापा कहते लोग हर हाल में बात करते हैं। पापा ने मुझे बात सुनाई, एक आदमी था अपने बच्चे को समझाने के लिए कोता लेके जा रहा था, अपने बच्चे कहता आओ बेटा आज मैं आपको दुनिया दिखाता हूँ। तो वो बच्चे को उसने ऊपर बिठाया तो वो लोग कहते हैं लो पागल आप नीचे चल रहा, बच्चे को ऊपर बिठाया हुआ। तो उसके बाद उसने बच्चे को नीचे उतारा, लो बच्चे को पैदल चला रहा, खुद ऊपर नहीं बैठा हुआ, यानी ऊपर नहीं बिठाया, यानी दुनिया ने हर हाल में बातें करनी करनी। तो बेटा अपनी जिंदगी जीनी है, सड़क हमने क्रॉस करते हुए रोड देखना, नुकसान अपना होना, किसी का कुछ नहीं जाना। आज लोग मजाक उड़ाएंगे लेकिन कल को मसलन कि आपकी लाइफ का नुकसान होगा, तो नहीं, इंशाल्लाह अपनी जिंदगी जिए अपनी हिम्मत से और अपनी लाइफ को एंजॉय करें। अपनी लाइफ को एंजॉय करना चाहिए, बड़ा प्यारा मैसेज दे दिया। बिल्कुल, ये इन बच्चों को मैं दे रही हूँ मैसेज के, आप अपनी लाइफ में, आपकी बहन हूँ, जो मेरे भाई है छोटी हाइट के, जो मेरी बहने हैं, इनके सबके साथ मेरे कॉन्टेक्ट है। बिल्कुल, मैंने आप लोगों के लिए काम कर रही हूँ, मैं बड़ा अच्छा काम कर रही हूँ तमाम लोगों के लिए, और इनकी जॉब का भी बंदोबस्त कर रही हूँ की इनको गवर्नमेंट जॉब्स मिले। और आप लोगों का मुकद्दा ये नहीं है कि आप लोग होटलों में काम करें या साइकिलों के मतलब के 5 तक पढ़ के उसके बाद साइकिलों का काम सीख लिया उधर, नहीं, ये आपका फ्यूचर नहीं है। एजुकेशन आप हासिल करें, उसके जरिए आप आगे आए मुआशरे को बताएं। एजुकेशन और यकीनन हमारे व्यूअर्स भी आपको सुनना चाहेंगे। डॉक्टर समीन, आपसे मैं जानना चाहूँगी आखिर इनका क्या कसूर है अगर इनका कद छोटा है? नहीं, इनका ऑब्वियसली कोई कसूर नहीं है इसमें। हमारी सोसाइटी को इस चीज़ को अंडरस्टैंड करने की ज़रूरत है कि हमारी सोसाइटी का एक ये है इशू कि हम लोग हर चीज़ पे जो है वो तनकीद करते हैं। बिल्कुल ऐसे। इसमें हमें एम्पथी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि हम हमेशा इस चीज़ को अंडरस्टैंड करें कि अगला किस सिचुएशन में किस तरह फील करता है। अगर कोई हमें हमारी फिज़िकल अपीयरेंस को लेके कोई बात करता है, कोई गलत बात करता है, कोई नेगेटिव कमेंट करता है, तो हमें भी बुरा लगेगा। बिल्कुल, राइट। तो एम्पैथी के थ्रू हम ये चीज़ अंडरस्टैंड करने की कोशिश करें कि उनको भी एग्जैक्टली वैसा ही फील होगा जब हम उनकी अपेरेंट्स पे आके बात करेंगे। बिल्कुल ऐसे। जब हम किसी की फिजिकल अपेरेंट्स पे बात करते हैं तो वो उनकी आइडेंटिटी को थ्रेटन करता है, और जब हमारी आइडेंटिटी थ्रेटन होती है तो हमारी सेंस ऑफ बिलोंगिंगनेस का जो है वो थ्रेटन होती है। बिल्कुल, उस सेंस में फिर हम कन्फ्यूज हो जाते हैं कि हम किस तरफ जाएँ, कहाँ बिलोंग करें, तो वहाँ पे फिर हमारी जो सेल्फ इस्टीम है ना वो थोड़ी सी जो है वो इशू करती है। हम लोग कन्फ्यूज हो जाते हैं, हम लोग अपने पोटेंशियल को प्रॉपरली रीच नहीं कर पाते हैं। इसीलिए जिस तरह अभी सायमा ने कहा कि व्हाट वी नीड टू डू इज कि हमें अपने आप को एक्सेप्ट करना चाहिए, जिस तरह सायमा ने इतने अच्छे तरीके से किया है और सारा बताया उन्होंने। बिल्कुल, अभी मेरी इनसे बात हो रही थी तो शी एक्सप्लेन कि ये कितना आगे पहुंच चुकी हैं, कितना अच्छा इन्होंने काम किया, सोशल वर्क कर रही हैं फॉर द पीपल लाइक देम। सो दिस इज व्हाट वी नीड टू स्प्रेड अवेयरनेस, वी नीड टू स्प्रेड एजुकेशन के लोगों को पता चले, एजुकेट होना चाहिए। और हमारे मतलब जरूरत भी है इस टाइम वॉशरूम में कि जो एजुकेशन है वो ज्यादा अहम है और हमें उसी को लेकर आगे चलें, जैसे कि सायमा ने भी बता रही हैं। और सायमा, हम आपसे आपके ऑर्गेनाइजेशन के मुताबिक भी जानना चाहते रहे हैं कि आप उसमें किस तरह से काम कर रही हैं और अपने साथ की जो बाकी सोसाइटी के लोग हैं उनको कैसे लेके चल रही हैं। मैं अपनी ऑर्गेनाइजेशन में इस तरह काम कर रही हूँ, मैं जॉब करती हूँ, अभी मुझे कोई भी डोनेशन नहीं है कहीं से भी। मैं ये कहती हूँ कि ये अहले सर्वत लोगों की नज़र हम तक पहुँचे कि मसलन के इन बच्चों को भी ज़रूरत है, जैसे कि दूसरे स्पेशल बच्चे। अब 3 दिसंबर को आलमी डे मनाया जा रहा है तमाम स्पेशल बच्चों का, ये मैं ऑनलाइन बता रही हूँ कि मैं इन बच्चों को भी इकट्ठा करना चाहती हूँ इसी साथ में, ताकि ये वाले बच्चे भी इनका भी आता है, ये भी बच्चों को ना अपने आप सारे बच्चे उनको अपने सेट पे ले मिलकर सेलिब्रेट करेंगे। बिल्कुल इंशाल्लाह, ताकि इन बच्चों को भी अवेयरनेस हो, इनके मामले में भी मसलन के गवर्नमेंट की नज़र हो, तमाम अहले सर्वत
होती कि इनके भी कुछ राइट्स हैं, इनको भी, ये भी उसी तरह है, इनकी भी शादियाँ होनी चाहिए, इनकी भी तालीम होनी चाहिए, तालीम सबसे पहले जो हक है इनका तालीम का है, तालीम का है, उसके बाद हर चीज है। जब इनकी एजुकेटेड होंगे ये, इनकी मैचिंग भी आसानी से हो जाएगी। बिल्कुल ऐसे ही है। अब मैं किसी के साथ जाती नहीं करती, मैं अगर शादियाँ करवा रही हूँ ना, मैंने किसी का रिश्ता लेट जरूर करवा देना, मैंने किसी का रिश्ता लेट जरूर करवा देना, लेकिन मैंने अपने पास राज रखना कि ये बच्चा एजुकेटेड है, इसको मैंने नॉन एजुकेटेड लड़की नहीं ढूंढ के देनी, ठीक है, और ये नॉन एजुकेटेड है, इसको इसी तरह का मैच, और जो ज्यादा प्यारे हैं उनको उसी तरह के, और फिर लोग मुझे उनके पेरेंट्स दुआएं देते हैं कि बेटा आप बहुत अच्छी बच्ची हो। हाँ, आपको तो उनके पेरेंट्स की हम सारे दुआएं देंगे, बड़े प्यारे प्यारे और बड़े क्यूट क्यूट काम कर रही हैं। कॉलर हमारे साथ मौजूद है, पहले उनसे बात कर लेते हैं। जाहिद, अस्सलाम वालेकुम। जाहिद वालेकुम सलाम, कैसे हैं आप? ठीक, मैं अल्लाह का शुक्र ठीक। आप क्या बात करना चाहते हैं? मैं ये बात करना चाहता हूँ, पहले तो आपके गेस्ट बहुत अच्छे हैं, आपने डॉक्टर साहिबा को बुलाया हुआ है, और उसके बाद जो है आपने और जो दूसरे गेस्ट को बुलाया हुआ है। मैं आपको डॉक्टर साहब से सवाल करना चाहता हूँ कि मेरा थोड़ा सा कद छोटा है, और डॉक्टर साहबा आप मुझे थोड़ा सा बता दें, मैं अपना चूँकि बिजनेस करता हूँ इम्पोर्ट एक्सपोर्ट का, उसके बावजूद भी मुझे कहने को बहुत सारी बातें लोग कहते हैं, तो काफ़ी बार मुझे रात को नींद नहीं आती, और फिर मैं सोचता हूँ कि इसमें मेरा कसूर तो नहीं है। आप क्या कहती हैं डॉक्टर साहब? बिल्कुल ठीक है, अभी जाहिद आपको बता देते हैं, डॉक्टर साहब आपको बताएंगे इसका हल भी ज़रूर, और साइमा भी बताएंगे। एक और कॉलर मौजूद है, फरहत। अस्सलाम वालेकुम फरहत। वालेकुम सलाम जी, क्या हाल है? आप ठीक हैं? ठीक ठाक फरहत, आप क्या बात करना चाहती हैं? मैं ये बात करना चाहती हूँ कि अगर माँ बाप की भी हाइट ज्यादा है, तो फिर बच्चों की क्यों छोटी हाइट हो रही है? आजकल ये बहुत ज्यादा मसला है कि माँ बाप की अच्छी हाइट है, दादा बाबू की भी अच्छी है, लेकिन बच्चों की छोटी है। ठीक हो गए, चलें जी अभी आपको बता देते हैं। एक और कॉलर मौजूद है, ज़हूर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। ज़हूर आप क्या जानना चाहते हैं? मैं कहना चाहता हूँ कि खाना भाजी अच्छा छोटा है, लेकिन दिल बड़ा। ज़हूर की आवाज़ का मसला हो रहा है, लेकिन हमें समझ लग गई, कद छोटा है लेकिन दिल बहुत बड़ा है, और वाकई में हमने देख लिया है। साइमा हमारे साथ मौजूद है, उस्मान मौजूद है, और साइमा का दिल वाकई में बहुत बड़ा है। डॉक्टर साहब पहले तो आप ये बताएं, कॉलर हमारे साथ थे जी जाहिद, उन्होंने कहा कि उनका बिजनेस भी है इम्पोर्ट एक्सपोर्ट का, लेकिन फिर भी उसके बावजूद उनका कद छोटा है, लेकिन लोग जो है तनकीद करते हैं, और रात में उनको इस वजह से नींद भी नहीं आती है। वही जिस तरह मैंने पहले कहा कि जब हमारी क्या कहते हैं आइडेंटिटी को और हमारी अपेरेंस को जब कोई क्या कहते हैं टारगेट करता है, तो वो हमें जो है वो इन्फीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स का एक हद तक शिकार बना देता है। उसमें होता यह है कि फिर हम लोगों का सारा फोकस जो है ना हमारी अपेरेंस पे चला जाता है। बिल्कुल ठीक है, और हम हर वो चीज़ करने की कोशिश कर रहे होते हैं ताकि हम लोगों के लिए जो है वो एक्सेप्टेबल हो जाए। तो पॉइंट यहाँ पर यह है, जो हमारे कॉलर हैं उनके लिए मेरा मैसेज ये है कि काम हमने यहाँ से स्टार्ट करना है कि हमने अपने आप को एक्सेप्ट करना है। फॉर पीपल टू एक्सेप्ट अस, उससे पहले हमें अपने आपको एक्सेप्ट करना जरूरी है। आप जैसे हैं बहुत अच्छे हैं, आपने ऑलरेडी आप खुद बता रहे हैं आपका इतना अच्छा कारोबार है, तो हमने अपनी लाइफ के पॉजिटिव्स पे फोकस करना है, आपने अपनी लाइफ की अचीवमेंट्स पे फोकस करना है। लोग तो हर किस्म की बातें करते हैं, लोग रंगत पे, हाइट पे, वेट पे, हर एक पे बात करते हैं, लोग किसी भी चीज़ से खुश नहीं होते। तो मेरा पॉइंट ये है कि आप अपनी लाइफ की अचीवमेंट्स पे, आपने जो जो अचीव किया है अपना बिजनेस, उस पर फोकस करें। थोड़ा मुश्किल होता है, आई अंडरस्टैंड दैट, लेकिन जब इस तरह की सोचें आप उन सोचों को अपने दिमाग से निकाल दें, क्योंकि सोचों को यकीनन इंसान को दिमाग से निकालना चाहिए और पॉजिटिविटी की तरफ चलना चाहिए। और कॉलर मौजूद है शायान। अस्सलाम वालेकुम शायान। अस्सलाम वालेकुम शायान जी, बोलें। चलें जी, लाइन ड्रॉप हो गई हमारी। वैसे एक और कॉलर थी फरहत, उन्होंने कहा कि जी माँ बाप की हाइट बिल्कुल ठीक होती है, बच्चे क्यों इस तरह से कम हाइट होती है उनकी? डिफरेंट रीजंस हैं, इसको एग्जैक्टली हम लोग पिन पॉइंट नहीं कर सकते। मेडिकली होता है, बायोलॉजिकली होता है, जेनेटिकली होता है, तो एज सच हम इस चीज़ पे एग्जैक्ट पिन पॉइंट नहीं कर पाएंगे बिल्कुल कि किस वजह से माँ बाप की हाइट अगर बड़ी है तो बच्चों की हाइट छोटी क्यों है। वो ये है कि हम अपनी जहाँ तक मैं कह सकती हूँ कि अपनी ग़िज़ा का प्रॉपर हम लोग ख्याल करें, और आई थिंक मेडिकली इस बात का आंसर आई थिंक बेहतर तरीके से दिया जा सकता है। ठीक हो गया, वैसे तो अल्लाह ताला की देन होती है, अल्लाह ताला का ये होता है हुक्म। एक और कॉलर मौजूद है आसिफ। अस्सलाम वालेकुम आसिफ। वालेकुम सलाम जी आसिफ, क्या बात करना चाहते हैं? जी ये छोटे कार्ड के बारे में बात करना चाह रहा हूँ। मेरा कार्ड भी छोटा है, लेकिन मैंने आज तक किसी को ये बात करने का मौका नहीं दिया क्योंकि मुझे बात करे, क्योंकि मैं अपना काम खुद करता हूँ, कारोबार करता हूँ खुद,
तो मुझे कोई बात नहीं करता मुझे तो, सही। तो बात करनी भी नहीं चाहिए किसी को। चले जी ठीक है, नेक्स्ट कॉलर हमारे पास आदिल। अस्सलाम वालेकुम आदिल। वालेकुम सलाम जी आदिल, क्या बात करना चाहते हैं जी? ये जो स्टूडियो में बैठी हुई इनसे कि इन्होंने कैसे मतलब दोस्ती की, शादी जब इनकी हुई तो कैसे इनकी मतलब शादी के तरीके का कैसे मतलब। चलें जी ठीक है, इनकी आप शादी के बारे में जानना चाह रहे हैं जी। साइमा उस्मान बता दें फिर हमारे व्यूवर्स को। हमारी शादी बस अल्लाह ताला ने जोड़ियां आसमानों पे बनाई है, जोड़ियां आसमानों पे बनी है। राह चलते इनको किसी मेरे अंकल ने देख लिया था तो उन्होंने मेरे घर बताया। पापा के फ्रेंड थे, हमारे घर के साथ ही रहते हैं, वो ना पुलिस में लगे हुए हैं जैसे ट्रैफिक वार्डन, वो फूलों वाली मंडी में खड़े होते हैं, मोहम्मद अफजल साहब नाम है उनका। तो उन्होंने इनको देखा था तो उनको पसंद आया, उन्होंने हमारे यहाँ घर आके बात की। हालांकि अभी जाते मैं खुद भी शादियां करवाती थी, मेरा शादी का कोई मूड नहीं था तो वो बस जहाँ पे वो मूड नहीं भी हो जब किस्मत में कदर होना था पता भी नहीं चलता, पेरेंट्स कर देते हैं। तो यही मेरे साथ हुआ। चले जी ऐसे ही आसमाना पे बनती है, पता भी नहीं चलता जब होने पे आती है, जब नहीं होती तो तब पता नहीं कितना टाइम गुजर जाता। साइमा वैसे हमारे रियासत और मुआशरा जो है इसकी क्या जिम्मेदारी है? इसकी यही जिम्मेदारी है हमारी रियासत की भी और मुआशरे की भी कि मुआशरा जो है ऐसे लोगों को मतलब कि हम इनसे हमदर्दी नहीं चाहते, हमें कोई इनसे ये भी नहीं है कि ये हमसे हमदर्दी करें या हम इस चीज़ के मुश्किल का नहीं, बस ये जिए और जीने दें, यानी कि ये अपनी लाइफ जी रहे हैं, कोई ना ये जिए और जीने दें। और हम भी इंसान हैं, हमें भी किसी माँ बाप ने पैदा किया है, चाहे अगर ये कोई बेटी किसी ससुराल में जाती है समझ लें, ये छोटी हाइट वालों से मेरे कॉन्टैक्ट हैं, इनके बाद शादी के बाद भी बड़े मसाइल आते हैं, ससुराल वाले भी अच्छा सलूक नहीं करते, दूसरे बच्चों के साथ उनका सलूक कुछ और होता है, यानी ये जो छोटी हाइट वाले होते हैं इनके साथ कुछ और होता है, यानी कम से कम पेरेंट्स तो इस तरह ना करें अपने बच्चों के साथ क्योंकि वो आपके बच्चे हैं। तो ठीक है बहन भाई सब एक अपनी अपनी स्टेज पे होते हैं, लेकिन बच्चे ये वाले अपने पेरेंट्स के साथ ज्यादा मुंसलिक होते हैं, ज्यादा प्यार करते हैं, लेकिन जब बच्चों को बदले में हर्ट किया जाता है तो वो बच्चे भी टूट जाते हैं। तो यानी कि मेरा ये भी मैसेज है, सोसाइटी तो करती ही करती है, सोसाइटी तो करती करती है, जब पेरेंट्स करते हैं तब बच्चा ज्यादा हर्ट होता है, वो कहता है ठीक है ये मेरा भाई है या ये बहन है वक्त के साथ हर किसी ने करना है, लेकिन जो पेरेंट्स पे उम्मीदें होती है वो पेरेंट्स ना इस तरह करेंगे, तो वो किसी की बेटियां आती हैं आपके घरों में बिल्कुल, बेशक वो छोटी हाइट है या तो आप लोग पहले ही ना उनको लेके आओ, बिल्कुल ऐसे आप लोग सब कुछ देख के अपने बेटे के साथ मैच करके लेके आते हैं। अभी प्रोग्राम का हमारे वक्त हुआ चला है खत्म, बड़ी अच्छी ही गुफ्तगू चल रही थी लेकिन आप सबका बहुत शुक्रिया करूंगी पहले तो मैं, और नाज़रीन कल फिर आपसे इसी टाइम पे मुलाकात होगी, तो आप सबसे पहले पाकिस्तान का फीडबैक भी जरूर दीजिएगा। अब तक के लिए दीजिएगा इजाजत, अल्लाह हाफिज़।